السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ عرفان بھائی, آگے مجھے مل گیا میسج. آواز ذرا دیکھیے گا صحیح آ رہی ہے. اور اس دفعہ مجھے لگتا ہے کہ بہت شکریہ. اوکے وکی بھائی, میں ذرا اس کو کوشش کرتا ہوں کہ ورٹیکل ہو جائے, لیکن پھر اب ہاں جی آپ میرا ٹھیک ہے, ہوریزنٹل میں میں نے رکھا تھا. ذرا آواز دیکھیے گا, آواز صحیح آ رہی. اوکے بالکل ٹھیک ہے, میں نے ٹرن کر لیا موبائل فون. امید ہے وکی بھائی, بہت شکریہ آپ کا. ٹھیک ہے عرفان بھائی, بہت شکریہ. وکی بھائی چینج کر لی. اوکے ٹھیک ہے, آپ دونوں کا شکریہ. عرفان بھائی تو مجھے لگتا ہے اس دفعہ آپ کچھ پتہ نہیں کتنے ایک سیشن کروا کے دم لیں گے, اور بار بار کہتے رہتے ہیں. تو چلیں یار, ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کی بات سن لیں. آج انشاءاللہ ہم بات کریں گے پی ایچ ڈی کے لیے. عرفان بھائی کی خواہش تھی کہ جو اسپیسیفک پی ایچ ڈی ریلیٹڈ چیزیں اور پی ایچ ڈی اس کو جو پرابلمز ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ یہاں پہ آنے کے بعد جو ایجوکیشن کا اسٹینڈرڈ اور کچھ خرچے وغیرہ, اس پہ ہم بات کریں گے. شروع کریں گے ای میل کیسے لکھیں اسٹڈی اور ریسرچ پروپوزل, اور پھر یہ کہ اگر آپ پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو اس میں ایشو کیا کیا ہو سکتے ہیں, اپرچونیٹیز کتنی ہیں. اور پھر انٹرسٹنگ ایک چیز یہ ہے کہ فار ایگزامپل یہاں پہ کچھ یو کے یا یو ایس اے کی یونیورسٹیز ہیں, ان کے کیمپسز کی بھی بات کریں گے. اور انشاءاللہ پھر اینڈ پہ ہم ہمیشہ کی طرح آپ کا شکریہ ادا کر کے کلوز کریں گے. میں نے کوشش کیا کہ جو میرے پریویس لنکس ہوں وہ اس میں میں نے مینشن کر دیے ہیں, تو اس سے پہلے جو میں نے ٹاکس تھیں یا کچھ آرٹیکلز میں نے لکھے تھے تو ان کو ذرا دیکھ لیجئے گا. کچھ اینڈ پہ ایک دفعہ پھر میں مختصراً سارا پروسیجر رپیٹ کروں گا, اس کو بھی ذرا دیکھ. سم ای میل سے سٹارٹ کریں گے, ای میل کیسے لکھیں. اور میں بار بار یہ چیز ڈسکس کرتا رہا ہوں کہ پروفیسرز کو ای میل کیسے کی جائے, اور اس کو بہت سیریس لینے کی ضرورت ہے. لیکن موسٹلی میں دیکھتا ہوں کہ تقریباً اسی طرح کی ایررز اور مسٹیک آتی ہیں ای میلز میں, جو جن سے کہا جاتا ہے کہ اوائڈ کریں. مثال کے طور پہ آپ شروع کرتے ہیں ڈیئر پروفیسر اے, اور پروفیسر کا نام بھی نہیں لکھتے, تو اور پھر اس میں نیچے لکھا ہوتا ہے کہ ہم نے ویب سائٹ وزٹ کی, ہم نے آپ کا کام دیکھا, آپ کا بہت ہائی لیول کا کام تھا, اور اس پہ ہمیں بہت انٹرسٹڈ ہوئے, بڑے آپ کی پروفائل بڑا زبردست تھا, لیکن آپ نے پروفیسر کا نام نہیں لکھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پروفیسر کو دیکھا ہی نہیں. اگر اس کا آپ نام نہیں جانتے تو کام کیسے جانتے ہیں. تو یہ بڑی بیسک سی چیز ہے جس سے آپ سٹارٹ کرتے ہیں. تو ایٹ لیسٹ اس کا نام پروفیسر کا لازمی مینشن کرے. اس طرح پھر میں وہاں یو کے میں بیٹھا تھا, میرے پروفیسر نے ایک ای میل مجھے دکھائی جس میں لکھا تھا ڈیئر سر اور سلیش کر کے میڈم لکھا تھا. تو یہ میں نے ڈسکس بھی کی. وہ کہتے ہیں کہ حد ہو گئی, اس سے نیچے پھر نیچے لکھا تھا کہ ہم نے آپ کی ویب سائٹ پہ آپ کا پروفائل سارا دیکھا. تو اس کو ابھی تک یہ نہیں پتا وہاں تصویر لگی ہوئی ہے میری کہ میں سر ہوں یا میڈم. تو کائنڈلی یہ آپ کا پہلا امپریشن ہوتا ہے جب آپ ای میل لکھتے ہیں, تو ای میل کو ذرا اچھی طرح سے اور دھیان سے لکھیں, اس پہ ٹائم اسپینڈ کریں. اور اسپیشلی جو لوگ یو کے یا یو ایس اے یا ان ساری جگہوں پہ اپلائی کرتے ہیں, تو ان کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ وہ ای میل پہ بڑا اچھا ٹائم اسپینڈ کرے, وہ بڑی اچھی طرح سے پڑھتے ہیں. لیکن ایون کہ آپ چائنا کے لیے بھی اپلائی کر رہے ہیں تو بھی موسٹلی یہ کہ لوگ اس پہ بڑی توجہ دیتے ہیں, اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ای میل ایٹ لیسٹ بہت توجہ سے اور دھیان سے لکھیں. تو یہ پہلی بیسک چیز ہے, آپ کا پہلا امپریشن ہے. ای میل میں ہونا کیا چاہیے؟ آپ کا سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ اپنے بارے میں انٹروڈیوس کروائیں بڑا بریف, اور کوشش یہ کریں کہ جو بڑی امپورٹنٹ ہائی لائٹس ہیں, آپ نے سی جی پی اے بڑا اچھا لیا ہے اس کو مینشن کریں, آپ کے کوئی گریڈز کوئی اور چیز جو آگے چل کے پروفیسر کا جب آپ ذکر کریں گے اس میں کام آنی ہے, کوئی سبجیکٹ ریلیٹڈ چیزیں جو آپ نے پڑھی ہوئی ہیں پروفیسر سے کی ریسرچ سے ریلیٹڈ, وہ چیزیں لازمی مینشن کریں. اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جیسے آپ نے 4 سی جی پی اے لیا یا آپ نے کوئی پوزیشن لیا ہے گولڈ میڈل لیا, اس کو بولڈ کر لیں تاکہ ایک دم اس پہ نظر رک جائے, اور یہ ایک پیراگراف ہو جائے. سیکنڈ پیراگراف میں آپ
उस बैकग्राउंड को डिस्कस करें कि आप क्यों उस प्रोफेसर को ईमेल लिख रहे हैं। तो बेसिकली उसमें ये हो सकता है कि मैंने ये पढ़ लिया, ये वाले लेसन सारे मैंने पढ़े, या मैंने इस डायरेक्शन में कोई रिसर्च की, रिसर्च प्रोजेक्ट किया, फाइनल ईयर प्रोजेक्ट, कुछ भी जो भी आपके जहन में आ रहा है, और वो मेंशन करें। और उसके बाद आप उस प्रोफेसर का मेंशन करें कि आपने इस डायरेक्शन में रिसर्च की हुई है, ये फलां पेपर आपने इस डायरेक्शन में पब्लिश किया हुआ है, इस तरह की चीज़ें मेंशन करें जो जो बिल्कुल अथेंटिक हो, आपने वेबसाइट विज़िट की हो, उसका प्रोफाइल पढ़ा हो आपने, तो आपको ये बिल्कुल एग्जैक्टली आइडिया होना चाहिए कि प्रोफेसर ने किस डायरेक्शन में काम किया होगा और उसकी उसने, और रिसर्च पेपर अगर आप मेंशन कर दें तो ये बड़ा अच्छा प्लस पॉइंट होता है इसका। बिल्कुल मतलब ये है कि आपने वाकई उसका प्रोफाइल विज़िट किया और उसके काम में इंटरेस्टेड हैं। तो उसके कोई स्पेसिफिक रिसर्च डायरेक्शन आप लाजमी मेंशन कर दें कि ये वाली जो चीज़ थी, ये पेपर आपने पब्लिश किया, मुझे बड़ा अच्छा लगा, तो मैं चाहता हूँ कि इस डायरेक्शन में आपकी सुपरविजन में काम कर सकूँ। और थर्ड में आप चाहें तो ना भी लिखें, लेकिन चाहें तो आप ये लिख सकते हैं कि बेसिकली अगर आप अप्लाई कर रहे हैं उस यूनिवर्सिटी में तो फंडिंग के रिसोर्सेज क्या हैं, तो आप ये मेंशन कर सकते हैं कि मैं फलां स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करूँगा, फलां फेलोशिप है उसके लिए अप्लाई करूँगा। बासत अंसारी भाई हमें देख रहे हैं इस वक्त ब्रिस्टल से, बहुत शुक्रिया बासत भाई हमें ज्वाइन करने का। तो ये चीज़ें आप उस एक पैराग्राफ में मेंशन कर सकते हैं एंड पे, लेकिन ये कहने की पहले ईमेल में ज़रूरत नहीं है कि आप मुझे स्कॉलरशिप दे दें। हाँ अलबत्त आप ये बता सकते हैं कि चूंकि आपने इस फेलोशिप के लिए अप्लाई करना है तो उसके लिए आपको एक एक्सेप्टेंस लेटर चाहिए होगा, तो उस एक्सेप्टेंस लेटर का आप जिक्र एंड पे कर सकते हैं। तो ये अगेन ईमेल का मैं एक दफ़ा फिर बताऊँगा कि खुदा के लिए जब आप ईमेल स्टार्ट करें तो कम अज़ कम आप डियर प्रोफेसर, रिस्पेक्टेड प्रोफेसर कुछ भी लिखते हैं, उसका नाम लाजमी लिखते हैं प्रोफेसर का, ये फर्स्ट इंप्रेशन है। ईमेल अच्छे से बनाएं। अच्छा एक ईमेल अब आपने लिख दिया तो यार इसमें कोई हर्ज नहीं है, कोशिश करें किसी को दिखा दें, कोई ना कोई बड़ा ज़रूर कोई सीनियर हेल्पिंग होता है, कोई टीचर हेल्पिंग होता है, कोई और बंदा आपको मिल जाए तो। और सबसे अहम चीज़ यह कि जब आप ईमेल लिख रहे हैं तो कोशिश करें कि ईमेल में स्पेलिंग मिस्टेक ना हो, हो सकता है अगले बंदे को पता हो थोड़ी बहुत इंग्लिश आती हो, तो स्पेलिंग मिस्टेक ईमेल में कोशिश करें कि ना हो। और अगर आपका ईमेल कंपोज़र जो है वो ग्रामर चेक नहीं देता तो कोशिश करें स्पेल चेक का ऑप्शन, नहीं तो वर्ड में ईमेल टाइप कर लें, उससे कम अज़ कम आपकी स्पेलिंग मिस्टेक तो कम हो जाएंगी। ये बहुत बुनियादी चीज़ें, और कोशिश करें कि इनसे आप अवॉइड करें, ये ना हो तो बहुत अच्छा। ये ईमेल की बात थी। पीएचडी के लिए चूंकि हमने कहा कि ज़्यादा जिक्र करेंगे, अच्छा ईमेल के साथ सर ये पूछा जाता है कि क्या क्या चीज़ें हो, तो बेस्ट ये है कि आपका सीवी ईमेल के साथ हो, अटैच कर लें और उसको मेंशन कर दें कि हमने सीवी अटैच कर दी है। और अगर रिसर्च प्रपोजल बना है, स्टडी प्लान बना है, तो वो ईमेल के साथ अटैच कर दें, बहुत अच्छी बात है। नहीं भी बना तो भी पहली प्रेजेंटेशन, पहली ईमेल में सिर्फ सीवी भी काफ़ी है, वो आपके काम आ जाएगा। अच्छा रिसर्च प्रपोजल और इस पे आएंगे हम कैसे बनाएं, या डॉक्यूमेंट्स कौन से चाहिए होंगे। मेरा ख्याल है कि मैं ऑलरेडी वो प्रोसेस बहुत ज़्यादा रिपीट कर चुका हूँ, तो एंड पे एक दफ़ा फिर रिपीट कर लूँ, तो इसलिए मैं उस पे अभी बात नहीं कर रहा। अलबत्ता एक और कंसेप्ट ये है कि अब चाइना में स्कॉलरशिप्स ऑलमोस्ट एमएस के बाद मिलना शुरू, एमएस की भी बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं, पीएचडी की भी स्कॉलरशिप्स हैं, तो अब हो ये रहा है कि पिछले 2-3-4 साल से जिन लोगों ने पहले एमएस में एडमिशन लिया था, अब वही एमएस करने के बाद चाइना में ही पीएचडी के लिए अप्लाई करते हैं, उनमें से काफ़ी सारे लोग। तो यहाँ पे ये है कि ऑलरेडी वो चाइनीज़ कल्चर और सोसाइटी में इंटीग्रेट हुए होते हैं, तो यूनिवर्सिटीज़ में एक ट्रेंड ये है कि चलो यार उन्हीं लोगों को एडमिशन दे देते हैं जिन्होंने चाइना से एमएस किया। तो पीएचडी के लिए अब जो कंपटीशन है वो यूँ समझ लें कि बहुत टफ होता जा रहा है और बहुत डिफ़िकल्ट भी होता जा रहा है। इसके बरक्स अगर आप एमएस के लिए अप्लाई कर रहे हो तो वो बड़ा इजी होता है रिलेटिव, और उसके लिए आपकी रिक्वायरमेंट्स भी इतनी ज़्यादा हाई नहीं होती। तो इसका मतलब ये है कि जब कंपटीशन टफ होता है तो फिर मतलब आपको उस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा सीरियस लेना चाहिए, उस पर वाकई टाइम स्पेंड करना चाहिए, और बहुत सारी चीज़ें जो आप फॉर एग्ज़ाम्पल ऐसे जिसको कहें कि नज़रअंदाज कर देते या छोड़ देते, तो उन पे आपको बड़ी गहरी तवज्जो देनी चाहिए। क्वेश्चन ईमेल से रिलेटेड आया तो मैं अभी ले लेता हूँ। सिद्धार्थुल मुंतहा ने पूछा है कि सैम ईमेल कैन बी सेंड टू मल्टीपल प्रोफेसर्स। बिल्कुल, लेकिन थोड़ी बहुत आपको चेंजिंग करनी चाहिए। फॉर एग्जांपल नाम तो आप डेफिनेटली चेंज करेंगे, लेकिन फिर जब जहाँ आपने रिसर्च मेंशन की होती है सुपरवाइज़र की कि मैंने आपका प्रोफाइल विज़िट किया वेबसाइट फलां जगह और उसमें मैंने आपकी रिसर्च देखी, तो वहाँ आप जब अपना पेपर मेंशन करते हैं तो कोशिश ये करें
कि जो हर सुपरवाइज़र का पेपर हो या रिसर्च डायरेक्शन हो, चूँकि डिफरेंट होगा तो वो हर एक का ज़रूर मेंशन कर दें। तो दो चीज़ें चेंज कर दें, नाम और जो रिसर्च कंटेंट है वो प्रोफेसर के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करके, बाकी जो टेक्स्ट है वो आप ईमेल का वही रख सकते हैं, कोई इशू नहीं। इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी, इसको एंड पे मुझे याद करवाइएगा, जो आपका क्वेश्चन है इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी का, इंशाल्लाह इसको ज़रूर डिस्कस करेंगे। मैं जॉब का भी इंशाल्लाह जिक्र करूँगा, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि यहाँ पे जॉब कर सकते हैं पार्ट टाइम नहीं कर सकते, उस पर भी हम बात करेंगे इंशाल्लाह एंड पे। तो मैं जैसे बता रहा था अभी कि पीएचडी के लिए अपॉर्चुनिटीज़ काम है, तो आपको चाहिए कि फिर उसको आप बड़े सीरियसली लें प्रोसेस को। और अच्छा, कुछ हैं चांसेस कैसे इंक्रीज़ करेंगे, एक और भाई ने अभी एक मैसेज किया साथ में कि उस पर बात करें, मैं उस पर ज़रूर बात करूँगा, लेकिन जो कॉन्टेंट है जहन में चीज़ें थी और इरफान भाई ने जो कही थी उस पर ज़रा बात कर लें। तो फिर पीएचडी के लिए जब आप अप्लाई करते हैं, एमएस के लिए अगर रिसर्च प्रपोजल ना भी हो, स्टडी प्लान भी हो, तो भी कोई बात नहीं, बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर आप पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो बहुत ज़रूरी है कि आपके पास रिसर्च प्रपोजल हो। चाइना में तकरीबन चूँकि रिसर्च बेस्ड डिग्री होती है मोस्टली एमएस भी और पीएचडी भी, तो चाइना में कोर्स वर्क का इतना कोई ख़ास वो रुझान नहीं होता, तो इसलिए अगर आप पीएचडी यहां पे कर रहे हैं तो ये पूरी कोशिश करें कि आपके पास एटलीस्ट एक रिसर्च प्रपोजल अच्छा सा बनाओ। और एक दफ हमने रिसर्च प्रपोजल बनाने पे भी बड़ी अच्छी डिस्कशन की थी एक वीडियो में, उसका लिंक शायद दिया हुआ है। तो बड़ा इजी सा है, पेपर पढ़ें, रिसर्च लिटरेचर पढ़ें और उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि रिसर्च बेसिकली कैसे करते हैं, उसमें क्या चीज़ें होती हैं। तो उससे देख के कोई एक पेपर देख लें अपनी फील्ड का, उसका प्रपोजल बना लें, ट्राई कर लें ये प्रैक्टिस के तौर पर। तो पेपर में होता है इंट्रोडक्शन और मेथडोलॉजी होती है, लिटरेचर सर्वे हुआ होता है और मेथडोलॉजी और रिजल्ट एंड डिस्कशन होती है। तो इंट्रोडक्शन थोड़ा सा ब्रीफ कर लें पेपर के मुकाबले में, एक पेज तक आ जाए, और इसी तरह जो आपका लिटरेचर रिव्यू होता है सारा, और उसके बाद आप मेथडोलॉजी ले लें, और उसके बाद आप रिजल्ट एंड डिस्कशन की जगह एक्सपेक्टेड आउटकम्स लिखते हैं कि इससे आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं, क्या चीज़ होती है, तो वो रिसर्च प्रपोजल बन जाता है। ये प्रैक्टिस के लिए मैं जस्ट बता रहा हूँ कि इससे आप बड़े इजीली देख सकते हैं कि आप रिसर्च प्रपोजल बना सकते हैं या आप नहीं बना सकते। अलबत्ता ये बहुत मास्टर के लिए अगर आप हों तो स्टडी प्लान बिल्कुल ठीक है, लेकिन पीएचडी के लिए अगेन रिसर्च प्रपोजल आपके पास बना होना चाहिए। और अगर तो ईमेल करने से पहले बना तो आप ईमेल के साथ वो अटैच भी कर सकते हैं, लेकिन एक डिफरेंट चीज़ है कि आप बहुत सारे प्रोफेसर के पास अप्लाई कर रहे हैं, तो हो सकता है कि उनकी फील्ड थोड़ी थोड़ी डिफरेंट ही हो कहीं ना कहीं, तो आप उनके अकॉर्डिंगली रिसर्च प्रपोजल ना बना सकें तो भी कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर बना हुआ है तो आप सीवी के साथ ईमेल में अटैच कर लें, ये एक अच्छी चीज़ हो जाएगी। अलबत्ता इस पे फिर अगेन टाइम लगाएं और कोशिश करें कि किसी ना किसी को लाजमी एक दफ़ा, फिर मैं हमेशा इस पे फोकस करता हूँ, आपको आपके इर्द गिर्द आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में 3-4 लोग होने चाहिए जिनके बारे में आपको पता हो कि चलें उनमें से एक बंदा अगर अवेलेबल नहीं है तो कोई दूसरा बंदा ज़रूर आपके पास अवेलेबल, और वो आपकी चीज़ें ईमेल कंटेंट देख ले, रिसर्च प्रपोजल देख ले और उस पे कोई ओपिनियन दे दे कि आप इस चीज़ को ऐसे बेहतर बना सकते हैं। ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया। सिद्धार्थ मुंधा ने फिर पूछा है कि रिसर्च प्रपोजल नीड्स टू बी अटैच्ड विद ईमेल इन विच वी रिक्वेस्ट फॉर एक्सेप्टेंस। बिल्कुल, अगर आपके पास बना हुआ है तो अच्छा है कि आप अटैच कर दें, लेकिन अगर नहीं बना हुआ तो आप उसको एज इट इज़ ईमेल के साथ सिर्फ सीवी भेज सकते हैं। कैन यू टेल हाउ वी सर्च अ प्रोफेसर, इस पे आगे देखते जाएंगे जो जो चीज़ें आ जाएंगी। स्टडी प्लान और रिसर्च, अच्छा अच्छा क्वेश्चन आया है, और चूंकि अभी हमारी डिस्कशन उसी पे चल रही है तो इसको मैं ले लेता हूँ। स्टडी प्लान और रिसर्च प्रपोजल में क्या डिफरेंस है? लेकिन स्टडी प्लान बेसिकली बताता है कि आपने जो 2-3 साल 4 साल जिस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पे गुजारने, तो वहाँ पे करना क्या है, तो उसमें आप ये लिखते हैं कि अच्छा आपने पहले ये कर लिया, अब आप इस डिग्री के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ये यूनिवर्सिटी बड़ी अच्छी है, बड़ी रैंकिंग अच्छी है, रेपुटेशन है, और इसके बाद आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो जाएगा, तो अब आप इस डिग्री को ये चीज़ें पूरी करेंगे, पढ़ेंगे अच्छे से और ये वाली डिग्री आप लेंगे, और उसके बाद आप कंट्री में जाएंगे, आप टीचिंग करेंगे, जॉब करेंगे, कुछ एक ब्रीफ सही। तो बेसिकली स्टडी प्लान है पूरा आप बता देते हैं, और फिर टाइम के हवाले से आप डिस्कस करते हैं कि फर्स्ट ईयर में ये है, सेकंड ईयर में ये है, वो जितना अच्छा बना लें उतना अच्छा, उसमें कोई इशू नहीं। रिसर्च प्रपोजल बेसिकली ये बताता है कि जो स्पेसिफिक टॉपिक आपकी स्टडी का है, एरिया ऑफ इंटरेस्ट जिसमें आपने रिसर्च करनी है, उसमें आपने रिसर्च क्या करनी है। मैं मटेरियल्स की बात करूँ, आपने 2D मटेरियल्स पे काम करना है, आपने 1D मटेरियल्स पे काम करना है, 2D में पता नहीं आपने ग्रेफीन को मॉडिफाई करना है, पता नहीं और क्या करना है,
तो वो एग्जैक्टली वो स्पेसिफिक चीज़ होती है जो आपके जहन में आ रही थी, कोई आइडिया रिसर्च करने का, तो वो बेसिकली उस पर आप अपना आइडिया लिखते हैं कि अच्छा मेरा ये ख्याल है और किसी और ने वो काम ना किया हो पहले, वो रिसर्च प्रपोजल होता है ये। और जहाँ तक एमएस की बात है, अगर आपके पास स्टडी प्लान है, रिसर्च प्रपोजल है, कोई एक चीज़ है वो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पीएचडी के लिए लाजमी है कि आपके पास रिसर्च प्रपोजल हो। अब स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ की बात की थी कि पीएचडी के लिए कम है तो कंपटीशन ज़रा टफ होगा, लेकिन बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं, जैसे पीएचडी स्कॉलरशिप में कैस्टवास एक काफ़ी अच्छी मानी हुई स्कॉलरशिप है। इस साल वो कैस्टवास के नाम से नहीं होगी, लेकिन कैस की वेबसाइट, चाइनीज़ अकेडमी ऑफ साइंसेज की वेबसाइट अगर आप विज़िट करें तो वहाँ पे आपको वो उसका पीएचडी स्कॉलरशिप मिलेगी। नाम उसका इस दफ़ा शायद कैस्टवास नहीं होगा, कुछ और उन्होंने नाम रख दिया कैस फेलोशिप, लेकिन लाजमी वो भी होगी। तो उसकी उसका स्टाइपेंड बहुत ज़्यादा। आवाज़ के बारे में चलें, मुझे बताइएगा आवाज़ अगर कहीं कम हुई तो उसका स्टाइपेंड काफ़ी ज़्यादा है पीएचडी का, नॉर्मली जो एमएस की स्कॉलरशिप्स होती हैं, और चूंकि सीनियर पोजीशन होती है तो अच्छी खासी मतलब रिस्पेक्ट भी उस हिसाब से। लेकिन एक और चीज़ मैं ज़रा क्लियर कर दूँ कि साइंसिस के जो लोग यहाँ पे चाइना में आते हैं तो वो जब रिसर्च करते हैं तो पीएचडी या एमएस की रिसर्च का यहाँ पे कोई ख़ास डिफरेंस नहीं होता, कोई ख़ास फ़र्क नहीं रखा जाता कि एमएस किया तो इजी होगी। हाँ, पब्लिकेशन में कोई गुंजाइश रखी जाती है कि एमएस की अगर आपने डिग्री करनी है तो आपको शायद एक पेपर से काम चल जाए, लेकिन पीएचडी के लिए 3, 2, 3, 4, ये डिपेंड करता है हर ग्रुप में और हर यूनिवर्सिटी में, तो उसके हिसाब से डिफरेंट पब्लिकेशन रिक्वायरमेंट हो सकती है, ये एक चीज़। इसके बाद एक और चीज़ जो मेरे जहन में आ रही थी बताना, पीछे 2-3 दफ़ा नहीं बता सका, कि यहाँ पे ऐसा भी है कि कुछ फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के कैंपस हैं, जैसे कि बर्तानिया की यूनिवर्सिटी है, नॉटिंघम यूनिवर्सिटी, उनका एक कैंपस है यहाँ पे, उसमें उसको द यूनिवर्सिटी ऑफ नॉटिंघम निब्बो चाइना में उनका है, और इसी तरह सिनो ब्रिटिश कॉलेज है शंघाई में, शियान जियाओतांग लिवरपूल यूनिवर्सिटी है। तो फॉर एग्जांपल आप यूके नहीं जा सकते, और यहाँ पे अच्छी बात यह, मैं ये लिवरपूल यूनिवर्सिटी का देख रहा था, शियान जियाओतांग का, इनकी कोई वो आइल्स वाला मसला भी नहीं है, तो आप उस उन पे भी अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पे उनकी स्कॉलरशिप्स या सब्जेक्ट रिलेटेड कोई चीज़ रजिस्टर्ड है सीएससी पे, तो आप वहाँ पे भी अप्लाई कर सकते हैं। ये अगेन एक और अच्छी चीज़ है कि आप यूरोप नहीं जा सकते, इवन कि आप चाइना आ रहे हैं, आइल्स और वो भी आपने नहीं किया, लेकिन आप उस यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं, और उनकी अच्छी चीज़ ये है कि आप वहाँ पे उस यूनिवर्सिटी का जो मेन कैंपस है उसमें भी विज़िट कर सकते हैं। आवाज़ का बताइएगा साहिर भाई, मैंने कोशिश की है कि थोड़ी और ऊंची हो, अगर कहीं कम हो, आवाज़ ना आ रही हो सही तो ज़रूर मुझे बताइएगा प्लीज़। अगेन क्वेश्चन आया है, और ये अभी हम डिस्कस कर रहे हैं इससे रिलेटेड है, मैं एंड पे लूँगा ये वाली बहुत सारी चीज़ें जो मैं क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ, जो रेलिवेंट क्वेश्चन आ रहे हैं वो मैं लेता जा रहा हूँ। अच्छा, इसके अलावा एक और चीज़ बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछी है कि जहाँ पे स्टडी की कास्ट और फूड कास्ट क्या है, तो अगर आपकी फुल स्कॉलरशिप हुई है, स्टडी की कोई कास्ट नहीं है, आपको सारी चीज़ें ऑलमोस्ट मिलती हैं, और डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को कितना फैसिलिटेट करती है, तो बाज़ यूनिवर्सिटीज़ में फ़ोटोकॉपी की भी, हमें फ़ोटोकॉपी फ्री है, प्रिंटिंग हमें मिलती है वो बिल्कुल फ्री है हमारे रिसर्च ग्रुप में, तो ये चीज़ें आपको फ्री मिलती हैं, इवन कि ये चीज़ें पेन पेंसिल और ये वाली सारी चीज़ें भी फ्री मिलती हैं, बट ये डिपेंड करता है कि यूनिवर्सिटी कितना फैसिलिटेट करती है। अलबत्ता ट्यूशन फीस फॉर एग्जांपल वो ऑलरेडी फ्री हो ख़त्म हो चुकी होती है, बाकी अकोमोडेशन अवेलेबल होती है, और पढ़ाई पे जो खर्चा आ रहा था वो सारा, और उसके बाद एक स्टाइपेंड मिलता है जिसमें, तो यहाँ पे इतनी महंगाई नहीं है, पाकिस्तान के कोई 19-20 का फ़र्क होगा, बहुत ज़्यादा नहीं, खाने पीने की जो चीज़ें हैं वो नॉर्मली सस्ती हैं पाकिस्तान के मुकाबले की हैं, और कुछ जो रिहाइश वाला ख़र्चा है वो बड़े शहरों में महंगी है रिहाइश, अगर आप किसी बड़े शहर में रह रहे हो, बीजिंग या जैसे शंघाई वगैरह में, तो इसलिए इतना ज़्यादा ख़र्चा नहीं होता अगर आपको अकोमोडेशन भी यूनिवर्सिटी की तरफ से मिल जाए, बाहर आप नहीं रह रहे तो इस, और तकरीबन आप 1,000 RMB तक बड़े आराम सुकून से, यानी पाकिस्तानी में तकरीबन 20-22,000 बनते हैं, ये बहुत अय्याशी करके भी, यहाँ पर स्टूडेंट हैं जो 500 RMB में भी आराम सुकून से महीना गुजार लेते हैं, लेकिन 1,000 RMB तक बड़े आराम से।
20-22,000 पाकिस्तानी बनते हैं, और पीएचडी के लिए नॉर्मली स्कॉलरशिप 3,500 आरएमबी मिलती है। तो इसमें घूम फिर के भी यह कि आपका काफ़ी अच्छी गुंजाइश हो जाती है। बहुत शुक्रिया साहिब लीजो भाई, ये तो एक ख़र्चा है। अलबत्ता चूँकि पीएचडी के ज़्यादातर लोग, कुछ लोगों की शादियां हुई होती हैं या कुछ का प्लान होता है कि चलें वो जाएंगे शादी कर लेंगे, फिर वाइफ को बुलाने का मसला होता है, उसका क्या होगा। तो जो अकोमोडेशन मिलती है, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को अकोमोडेशन प्रोवाइड करती है। आपने वाइफ को या अपने किसी भी ब्लड रिलेटिव को बुलाना है तो उसकी अकोमोडेशन का सारा ज़िम्मा खर्चा वो आपको खुद से ही मैनेज करना होगा। तो कहीं एक दो केसेस कुछ ऐसे हैं जहाँ पे यूनिवर्सिटी ने जो वाइफ है उसको भी, हालांकि वो स्टूडेंट नहीं थी लेकिन उसको भी रिहाइश दी है, लेकिन ये बहुत रेयर चीज़ है। आपको इतनी कोऑपरेटिव बहुत ही कम कहीं मिलेगी। तो आपको अपना ख़र्चा मैनेज करना होगा, फिर उस हिसाब से आप देख लें, वो आपको लेटर इशू कर देंगे और बाकी चीज़ें प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन आपको ना जो खर्चे पानी का इंतज़ाम है वो खुद से ही करना होगा। तो ये एक बात बहुत सारे लोग पूछते हैं, और अगेन वही है कि यहाँ पे रिहाइश बहुत महंगी होती है, किराया बहुत ज़्यादा होता है, बाकी खाने पीने का ख़र्चा इतना नहीं होता, आराम से वो मैनेज हो जाता है। उसके अलावा हाँ जी, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि अब हम पढ़ने जाएं चाइना में तो क्या हम काम कर सकते हैं वहाँ पे स्टूडेंट वीज़ा पे, मोस्टली जो लोग आते हैं। तो ये बड़ी सख्ती से मना है, और अभी रिसेंटली ये हुआ है, आज भी एक भाई हमारा जो पाकिस्तान एम्बेसी गया था वो बता रहा था आके कि उधर एम्बेसी वालों ने भी लिख के लगा दिया हुआ कि स्टूडेंट वीज़ा पे जो लोग आते हैं उनको सख्ती से फॉरबिडन है काम करना यहाँ चाइना में। तो अगर आप काम करते हो पकड़ जाएँ और फिर आपका आपको वापस भेज दें तो उसमें पाकिस्तान एम्बेसी को इन्वॉल्व करने की कोशिश ना करें, ये उन्होंने नोटिस लगा दिया, शायद उनको बहुत सारे केसेस मिले होंगे। तो यहाँ पे सख्ती से मना है, और अगर आप पकड़े जाएं तो कोई, वो डिपेंड करता है कि कितना स्वेयर केस है, कब से चीज़ें चल रही हैं, तो डिपोर्ट कर देते हैं मैक्सिमम केसेस में, लेकिन बाज़ दफ़ा हो सकता है कि आपको छोड़ भी दें, लेकिन ये बहुत रेयर है। अलबत्ता अब कुछ जो शहर हैं जैसे बीजिंग है, लेकिन आपको चेक करना पड़ेगा कि किन शहरों में ये फैसिलिटी दी गई है, तो उन शहरों में स्टूडेंट वीज़ा पे आने वालों को भी काम करने की इजाज़त मिली है पिछले साल से। उसके लिए आपको इजाज़त लेनी पड़ती है आपकी अपनी यूनिवर्सिटी और जो यहाँ पे इनका फॉरेन ऑफिस है, एग्जिट इंट्री ऑफिस, उधर से आपको अपनी यूनिवर्सिटी से लेटर, जिसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट कहें, वो बनवा के वहाँ जाके उनसे भी साइन करवाना होता है। तो ये फैसिलिटी है, आप यहाँ पे काम कर सकते हैं स्टूडेंट वीज़ा पे आके, लेकिन ये कुछ ही शहरों में है, बीजिंग और कुछ और दो तीन शहर और हैं जहाँ पे ये फैसिलिटी अभी अवेलेबल है, और बाकी किसी भी जगह अभी फ़िलहाल ऐसा कोई इनका सीन नहीं है। अलबत्ता ये है कि अगर आप चाइना से डिग्री करते हैं, इवन कि एमएस करते हैं या पीएचडी करते हैं, तो उसके बाद जॉब के क्या चांसेस हैं चाइना में, तो ये डिपेंड करता है कि आपने कितनी अच्छी तरह डिग्री की। यहाँ पे इंडस्ट्रियल क्या कहते हैं, ये एक इंडस्ट्रियलाइजेशन का प्रोसेस है जिससे अभी ये लोग गुजर रहे हैं, तो जॉब्स बहुत ज़्यादा क्रिएट हो रही हैं, इंडस्ट्री से रिलेटेड, एप्लीकेशन से रिलेटेड क्रिएट हो रही हैं। तो पाकिस्तान में ज़रा माइंड होता है कि हमने सर्विसेज की तरफ जाना है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इंडस्ट्री की तरफ जाना है, और फिर प्राइवेट इंडस्ट्री राइज कर रही है, तो वो यही देखते हैं कि आपने जो डिग्री किया उसमें आपका नॉलेज कितना है, एक्सपीरियंस कितना है, और कैसे आपने डिग्री की है, कितनी अच्छी चीज़ें आपको आती हैं। और प्लस यहाँ पे जो एक बुरा पॉइंट कहें अच्छा पॉइंट कहें, वो ये है कि आपकी ज़ुबान चाइनीज़ आपको कितनी अच्छी है। तो अगर तो आपको चाइनीज़ बड़ी अच्छी आती है और डिग्री करने के दौरान आपने बड़े अच्छे से चाइनीज़ सीख लिए, तो फिर आपको यहाँ पे जॉब ढूंढने में बहुत ज़्यादा मसला नहीं होगा। लेकिन अगर आपकी चाइनीज़ ज़्यादा अच्छी नहीं है तो फिर इंग्लिश, स्पेसिफिक इंग्लिश वाली जॉब्स ढूंढना यहाँ पे एक काफ़ी टफ काम है। तो ये एक दफ़ा फिर मैं रिपीट करूँगा कि स्टूडेंट वीज़ा पे आने के बाद आप यहाँ पे काम नहीं कर सकते, लेकिन कुछ शहरों के अलावा जैसे बीजिंग है, अलबत्ता यहाँ पे जॉब के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, चाहे आप एमएस करने के बाद जॉब तलाश करें या पीएचडी करने के बाद, लेकिन वो डिपेंड करता है कि आपने कितना अच्छी तरह से स्टडी किया, डिग्री कितनी अच्छी तरह से लिया है, आपकी डिग्री किस डायरेक्शन में, किस फील्ड में है, वो इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड है या नहीं है, ये चीज़ें मैटर करती हैं बहुत सारी। कुछ फील्ड में जॉब बहुत ज़्यादा हैं आपको आसानी से मिल जाएंगी, और कुछ में आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स, और फिर अगेन ये कि आपकी चाइनीज़ लैंग्वेज स्किल्स कितनी अच्छी हैं, आपको कितनी अच्छी ज़ुबान आती है। ये सारी तो बहुत जनरल सी बातें थी,
दो तीन चीज़ें जो मैं हमेशा जिक्र करता हूँ, मैं उसकी तरफ फिर आऊँगा। आप अपने स्कॉलरशिप चांसेस को कैसे मैक्सिमाइज कर सकते हैं, पीछे प्रोफेसर्स का जिक्र आया, उनको कैसे फाइंड करें, अगेन ये चीज़ें बहुत सारी दफ़ा जिक्र हुई। तो मैं स्टार्ट करूँगा कि आप जब चाइना अप्लाई करना चाहें स्कॉलरशिप पे, तो आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहला काम है डॉक्यूमेंट प्रिपरेशन, और डॉक्यूमेंट में इम्पोर्टेंट चीज़ है जो सबसे पहले आपने भेजनी है वो सीवी है। और सीवी देखें, हमारे लोग ये करते हैं कि जॉब के लिए उन्होंने हमारे लोग एक क्वेश्चन फवाद हादी कुरैशी भाई ने बहुत लंबा किया, वो पढ़ते हुए थोड़ा टाइम लग गया। बिल्कुल मैं इस क्वेश्चन का आंसर कर दूँ, चले फिर दूसरी तरफ आता हूँ। पूछते हैं Why should students come in China? What is the purpose of education as we see in life criteria for students studying civil engineering? Nihav, sir, बात यह कि students को पढ़ना चाहिए, और पढ़ने के लिए जहाँ जगह मिले, जहाँ मौका मिले, वहाँ पढ़ लेना चाहिए। और दूसरी चीज़ यह कि अगर आपकी तालीम दुनिया में किसी अच्छी जगह से हो रही है, अच्छे इंस्टीट्यूट से हो रही है, तो आपको उसके लिए कोशिश करनी चाहिए। कोशिश तो यही होनी चाहिए कि आप दुनिया में जो आपकी फील्ड है, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड आप इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर जाएँ। वहाँ नहीं जा सकते तो दूसरी उससे हट के कोई जगह देखें। और एक तो यह कि आप खुद पढ़ते हैं अपने खर्चे पे, तो दूसरा ये कि आपका ख़र्चा ना हो, हर कोई चाहता है उसका खर्चा ना हो। तो आप चाइनीज़ स्कॉलरशिप बहुत ज़्यादा ऑफर कर रहे हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को, और पाकिस्तानियों पे थोड़े ज़्यादा मेहरबान है, तो काफ़ी ज़्यादा स्कॉलरशिप मिल जाती है पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को। तो अगर आपको स्कॉलरशिप पे कहीं भी पढ़ने का मौका मिल रहा है, बांग्लादेश में भी मिल रहा है, तो आपको ज़रूर जाना चाहिए, ये खुद आनर की बात होती है। जहाँ तक बात है कि हम एजुकेशन लेते हैं, मोस्टली एजुकेशन के बारे में हमारा कंसेप्ट बहुत डिफरेंट है। हम एजुकेशन लेते हैं सर्विसेज के लिए, फ़लाँ जगह पे नौकरी मिल जाए, फ़लाँ ये हो जाए। आप एजुकेशन और हुनर जिसको कहें, उसका हमारे यहाँ कोई ख़ास ताल्लुक नहीं होता। लेकिन अगर यहाँ पे हम देखें तो ये लोग जो ही इधर से निकलते हैं, इनकी इंडस्ट्री का लिंक है बेसिकली एकेडमिया से, यूनिवर्सिटी से काफ़ी ज़बरदस्त किस्म का, स्पेशली जब हमारे डिपार्टमेंट में हम देखते हैं तो इंडस्ट्री के प्रोजेक्ट चल रहे होते हैं, हवावे के, लिनोवो के, हमारे साथ कोई बिजली की गाड़ियां बनाने के, चूंकि हमारा बैटरीज पे काम है तो बिजली की गाड़ियां बनाने वाले उनके प्रोजेक्ट चल रहे हैं। तो वो स्टूडेंट जो ही वो अच्छी खासे ऑलरेडी ट्रेन हुए होते हैं, तो वो जो ही निकलते हैं यूनिवर्सिटी से, वो कहीं ना कहीं खप ही जाते हैं बहुत, मतलब वो उनको मसला नहीं होता। लेकिन जो पाकिस्तान में आलमी है कि हम चूँकि बस यही देख रहे होते हैं कि कोई जॉब कहीं से मिलेगी, कोई हमें सर्विस ऑफर करेगा तो हम वहाँ पर जाएंगे। तो चाहे आप जो मर्ज़ी इंजीनियरिंग कर लें या जो भी कुछ कर लें, उसके बाद भी डिग्रियां लेके हमारे लोग फारग फिर रहे होते हैं। तो चूँकि हुनर नहीं होता, अलबत्त तालीम मिल गई होती है, डिग्री अभी हमने ले ली होती है, तो हमें समझ नहीं आ रही होती कि क्या करें। तो ये अगर एटीट्यूड चेंज कर लें, तो मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान में भी बड़ी अच्छी जॉब हम खुद क्रिएट कर सकते हैं। एंटरप्रेन्योरशिप का ऑप्शन, एक तो हमारे यहाँ लोगों के पास इतना सरमाया नहीं होता, लेकिन फिर भी यह है कि एक वो ऑप्शन है जिसको अवेल किया जा सकता है। बड़ी बगैर सरमाए के भी बहुत सारी चीज़ें की जा सकती हैं। तो वो चाहे आप चाइना में हों, चाहे आप यूएसए में बैठे हों, चाहे आप जहां मर्जी हों, अगर आपकी बेसिक ट्रेनिंग नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अगर आपकी ट्रेनिंग है तो आप कर सकते हैं। बिल्कुल, आपकी इंटर्नशिप पे मैं ज़रूर बात करूंगा, मुझे ये जहन में है। देखें, मुझे कोई आइडिया नहीं कि कौन से सब्जेक्ट के लिए कौन सी यूनिवर्सिटी बेस्ट होती है, आप गूगल करें आपको रैंकिंग मिल जाएगी। हम बात कर रहे थे कि एप्लीकेशन के लिए डॉक्यूमेंट्स की, सीवी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको उस पर टाइम लगाना चाहिए अच्छे से बनवा, और ये नहीं कि आपने जॉब के लिए सीवी बनवाया हुआ है, उस पर मिशन ऑब्जेक्टिव्स जो आपने लिखा हुआ वो जॉब वाला लिखा हुआ है और उसको आप सेंड कर दें। बहुत छोटी छोटी मिस्टेक्स करते हैं आप जब सीवी पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर दें, तो अगर आपने इंटरनेशनल सेंड करनी है तो उस पर कोशिश करें कि कंट्री कोड लाजमी डाल दें। बंदा ढूंढता फिर है कि अब मैंने अगर इसको कॉल करनी है तो क्या करें। स्काइप आईडी है, ईमेल आईडी है कांटेक्ट के लिए, चाइना में आ रहे हैं वीचैट आईडी है, ज़रूर ये चीज़ें मेंशन कर दें। ये लिखने की ज़रूरत नहीं कि मैरिटल स्टेटस क्या है, रिलीजन क्या है, नेशनलिटी क्या है, ये चीज़ें बताने की ज़रूरत नहीं है इसको, बिल्कुल मतलब बहुत सारे लोग डिटेल में जाते हैं। हाँ, जब आप अभी, और सबसे पहले अगर आप किसी एकेडमिक पोस्ट के लिए अप्लाई करें तो आप एजुकेशन पर फोकस करें, तो आपकी सबसे पहले एजुकेशन से ही सीवी स्टार्ट होना चाहिए अपनी बेसिक इंट्रोडक्शन के बाद, जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है। तो वहाँ पे एजुकेशन वाली जो सेक्शन है उसमें, और उसको इस तरह से बनाएं कि जिस बंदे को, जो बंदा कभी पाकिस्तान नहीं भी आया तो भी वो अंडरस्टैंड कर सके कि अच्छा
इसने अगर एमएस किया है या एमएससी किया तो इनमें डिफरेंस क्या है, एमएस का क्या मतलब होगा, और फिर इसी तरह ग्रेड्स मेंशन करते हुए भी स्टैंडर्ड टर्म है सीजीपीए, अगर है तो बहुत अच्छा, अगर सीजीपीए नहीं है तो फिर आप कोई उसके करीब करीब तरीन देखें, या तो कन्वर्ट कर लें, तो या कन्वर्ट भी नहीं कर सकते तो फिर परसेंटेज में आए, या ग्रेड्स ए प्लस, इस तरह की जो चीज़ें आपको रेलिवेंट लगें उनको लाजमी मेंशन करें ताकि वो अंडरस्टैंडेबल हो इजीली। रेफरेंसेस मिस करते हैं, रेफरेंसेस की जगह मैंने अक्सर देखा है जो लोग मुझे सीवी सेंड करते हैं कि ज़रा रिव्यू कर दें, उन्होंने ये कुछ इस तरह सा जुमला एक लिखा होता है कि पता नहीं रेफरेंसेस कैन बी फर्निश ऑन रिक्वेस्ट और पता नहीं क्या इस तरह का कुछ। अभी बड़ी अजीब सी बात है, मुझे क्या ज़रूरत है आप मेरे पास अप्लाई कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो मैं आपके रेफरेंसेस आपसे ढूंढता फिरूं, तो आपने सारी चीज़ें एकदम ही प्रोवाइड करनी है ताकि अगर मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बड़ी तकलीफ परेशानी से ना ढूंढना पड़े। तो आप रेफरेंसेस उसी वक्त जब आप सीवी भेज रहे हैं, एक मिनिमम एक तो होना चाहिए, दो हों तो अच्छा है, तो लाजमी ऐड कर लें सीवी के अंदर। तो सीवी बेसिक डॉक्यूमेंट है, सीवी के साथ अगर रिसर्च प्रपोजल बना हुआ है तो बहुत अच्छा है, पीएचडी के लिए लाजमी होगा रिसर्च प्रपोजल। और अगेन ये दो डॉक्यूमेंट सबसे पहले आपके पास होने चाहिए। फिर आपने फाइंड करना है कि आपने अब अप्लाई कहाँ पे करना है। तो बेसिकली मैं हमेशा इस बात पे फोकस देता हूँ कि स्टूडेंट जिस पहले दिन जिस डिग्री में एडमिशन ले रहा है बीएस के पहले दिन, उसको पता होना चाहिए कि अगर उसने बीएस करना है तो बीएस करके निकलेगा तो एमएस कहाँ से करना है, कहाँ पे जाना है, किस डायरेक्शन में जाना है, ये आइडिया होना चाहिए। अगर आपने ऐसा नहीं भी किया, अभी आप कर रहे हैं, तो अभी आपको आइडिया होना चाहिए कि अब आप किस डायरेक्शन में अप्लाई करेंगे, आपकी फील्ड ऑफ इंटरेस्ट क्या है, उससे रिलेटेड प्रोफेसर्स फाइंड करने हैं, सुपरवाइजर्स, और उसके लिए आपको यूनिवर्सिटी का नाम पता होना चाहिए। यूनिवर्सिटी सर्च करने का बेस्ट मेथड ये है जो इंटरनेशनली रैंकिंग की वेबसाइट्स हैं, QS है, टाइम्स हायर एजुकेशन है, वहाँ पे कंट्री वाइज रैंकिंग आ जाती है, आप उनसे वो कंट्री वाइज रैंकिंग सेलेक्ट कर लें तो चाइना की जो अच्छी यूनिवर्सिटी होंगी टॉप 1000 में उनकी लिस्ट आपको मिल जाएगी। इसी तरह टाइम्स हायर एजुकेशन पर अगर आप विजिट करें आपको एक लिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाएं और वेबसाइट पे डिपार्टमेंट फैकल्टी कुछ ना कुछ इस तरह का उन्होंने हिंट दिया होता है, पीपल्स रिसर्चर्स, और उससे आप उनकी फैकल्टी एक्सप्लोर कर सकते हैं और वहाँ फैकल्टी में देखें कि आपकी जो क्लोजली रिलेटेड और मे बी के बिल्कुल एग्जैक्टली रिलेटेड प्रोफेसर कौन कौन से हैं, उनके ईमेल एड्रेस है, ये एक मेथड है। अच्छा, ईमेल एड्रेस बाज़ दफ़ा यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे नहीं दिया होता, इंग्लिश वेबसाइट बाज़ दफ़ा अपडेट नहीं हुई थी, तो मैं हमेशा इनक्रेज करता हूँ कि आप चाइनीज़ वेबसाइट विजिट कर लें और उसको गूगल ट्रांसलेट से ट्रांसलेट कर लें, ये एक और ऑप्शन है। दूसरी चीज़ ये है कि जब आप रिसर्च में इंटरेस्टेड हों तो आपको चाहिए कि पहले से ही उसकी तैयारी करें और रिसर्चर्स को फॉलो करें। फॉर एग्जांपल आपने यूएसए जाना है तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी फील्ड के टॉप के रिसर्चर यूएसए में कौन कौन सी जगह पे, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में, और आप गूगल स्कॉलर्स पे उनकी जो साइटेशन अलर्ट है वो सेट कर लें और उससे जब भी वो कोई पेपर पब्लिश करें तो उसकी अलर्ट आपको मिल जाए और आप उनके वो पेपर स्टडी करते रहें। तो इससे एक तो उनकी आपको उनकी रिसर्च की नो हॉबी होगी, दूसरा आपको भी पता होगा कि फलां जगह पे फलां बंदा बैठा फलां काम कर रहा है और आपने उसके पास अप्लाई करना है। तो ये एक बेस्ट मेथड है, आप रिसर्च से भी आगाही रख रहे होंगे, आपको पता भी होगा और उस बंदे की कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन भी होगी, तो जब आप ईमेल लिखेंगे उसको तो आपके पास उसके लिए कहानी लिखने के लिए बहुत कुछ होगा कि ये फलां पेपर भी आपका मैंने पढ़ा, आपका फलां पेपर बड़ा अच्छा था, तो एक बड़ा अच्छा असर डालती। तो जब आप पेपर पढ़ रहे हो रिसर्च, तो उसमें नॉर्मली कोरस्पोंडिंग ऑथर जो होते हैं सुपरवाइज़र होते हैं और उनका ईमेल एड्रेस दिया होता है, वहाँ से भी आपको ईमेल एड्रेस मिल सकता है और आप उस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ये उन लोगों के लिए जो रिसर्च में एक्टिव हों, काम कर रहे हों और उस हवाले से लिटरेचर पढ़ते जा। तो ये एक दूसरी चीज़ है जहाँ से आपको ईमेल एड्रेस मिल सकता है। एक और चीज़ ये हो सकती है कि प्रोफेसर ने सुपरवाइज़र ने आपको पता चल गया हो कि फलां बंदा काम कर रहा है और उसने कोई वेबसाइट ग्रुप बनाया हो, वेबसाइट बनाई हो अपने ग्रुप की, रिसर्च ग्रुप की, और मोस्टली बनाते हैं, तो वहाँ से आपको दो तीन और भी फायदे होंगे। एक तो ये कि अगर आप उसको ग्रुप विजिट करेंगे, ग्रुप वेबसाइट जो भी होगी, तो उसकी पब्लिकेशन सारी चीज़ें आपको एक जगह इकट्ठी मिल जाएंगी, उसका इंट्रो भी मिल जाएगा, पूरा बैकग्राउंड भी मिल जाएगा, साथ में उसके ग्रुप में जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स होंगे वो भी आपको मिल जाएंगे। और हमारा जो ग्रुप का ये है कि हमारे ग्रुप वालों ने जो वेबसाइट बनाई है उस पर जो स्टूडेंट हैं उनका भी ईमेल एड्रेस दिया हुआ है,
तो आप देखें कि वहाँ पे कोई इंटरनेशनल स्टूडेंट है और अगर पाकिस्तानी है तो और भी अच्छी बात है, अगर वो हेल्पिंग हो तो क्या ही अच्छी बात हो। तो आप उनको भी ईमेल कर सकते हैं कि अच्छा मैं प्रोफेसर के पास ईमेल करना चाह रहा हूँ, तो उधर आपके प्रोफेसर के पास ईमेल या मैंने कर दी है, आप ज़रा रिमाइंड करवा दें, जवाब ना आ रहा हो तो ये जवाब लेने का एक तरीका हो सकता है। तो वहाँ से भी आपको प्रोफेसर की ईमेल एड्रेस इन्फो और इवन के उसके ग्रुप की ईमेल एड्रेस और इन्फो भी मिल सकती है, और फिर आप उन लोगों से पूछ भी सकते हैं कि ग्रुप में ये प्रोफेसर का मिजाज किस तरह से। अगेन ये है कि ये एक अच्छी तरह से देख लें चीज़ें पाकिस्तान से आने से पहले, यहाँ पे आने के बाद हो सकता है सुपरवाइज़र के अपने अपने मिजाज होते हैं, पता नहीं किस तरह का है। और स्पेशली आप पीएचडी के लिए आ रहे हैं तो पीएचडी में जो पाकिस्तान से आने वाले स्टूडेंट होते हैं उनका भी अपना एक मिजाज होता है, और यहाँ पे सुपरवाइज़र होते हैं वो भी किसी और हवाले से सोच रहे होते हैं, तो ये बड़ी डिफरेंट चीज़ें जब मैच करते हैं तो बड़े प्रॉब्लम्स भी निकल के आते हैं। तो ज़रा ये देख लें कि सुपरवाइज़र का स्टूडेंट से रिलेशन कैसा है, तो आपको तभी पता चलेगा जब अगर आप वहाँ किसी स्टूडेंट से कोई बात कर सकें। तो ये भी अगर आपको आइडिया हो जाए कि उस स्टूडेंट प्रोफेसर के पास पहले कौन से स्टूडेंट हैं और उनसे कोई आपकी गपशप हो जाए तो आपके लिए काफ़ी ईजी होगा ये डिसाइड करना कि आपको इस सुपरवाइज़र के पास जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। तो ये एक और चीज़ है जो वेबसाइट पर जाने से आपको फ़ायदा हो सकता है। तो ईमेल एड्रेसेस आप फाइंड करने के बाद, अच्छा एक और चीज़ ये कि कहीं आप पाकिस्तान में तो ये कि डिग्री का टाइटल बहुत मैटर करता है हमेशा, आपकी रिसर्च चाहे जो भी है अगर आपकी डिग्री का टाइटल एक ही है तो शायद कोई इतना इशू ना हो। और कुछ लोग ये होते हैं कि वो रिसर्च को भी मैच करने की कोशिश करते हैं और डिग्री के टाइटल को भी, लेकिन अब मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच दुनिया में बहुत पॉपुलर हो रही है। फिज़िक्स के लोग अगर आप देखेंगे तो वो मेडिसिन में काम कर रहे होंगे, मेडिसिन के लोग फिज़िक्स में काम कर रहे होंगे, तो वर्ल्ड लेवल पर तो ये कोई इशू नहीं है। फिर आपने ये डिसाइड करना है कि आपने पाकिस्तान में जाना है, या अगर आपने वाकई वापस पाकिस्तान में जाना है तो फिर उसके हिसाब से आपको चीज़ें सेट करनी पड़ेंगी। लेकिन अगर आपका मूड नहीं है, आप चाहते हैं कि इंटरनेशनली कहीं सेट हो जाएं, तो आप फिर उस हिसाब से चीज़ें, आप बेशक केमिस्ट्री में आए हैं तो पीछे आपने फिज़िकल केमिस्ट्री की, अब आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पसंद आ गई, पता नहीं आप मटीरियल साइंस में चले गए, तो ये आपके लिए कोई इशू नहीं होगा। अगर इतना कोई फ़र्क आ जाता है तो कोई मसला नहीं होना चाहिए। अलबत्त लोगों का इंटरेस्ट ये होता है कि जो उन्होंने एग्जैक्टली पीछे किया तो वो वही आगे भी करें, फिर शायद ये हो कि जो डिग्री आपने टाइटल जिस टाइटल से की हो या जिस रिसर्च जिस टाइटल से की हो उसमें बहुत कम लोग आपको मिलें। तो मैं वैसे ये इसमें कोई बुरा नहीं समझता कि अगर आप थोड़ा 19-20 कोई ऊंच नीच हो जाए तो आप कर लें प्रोफेसर सेलेक्ट करने में। हाँ, प्रोफेसर अच्छा होना चाहिए, ये एक बात है जो बहुत इम्पोर्टेंट है। अच्छा, उसके बाद ईमेल्स आपने करनी है सीवी अटैच करके, लेकिन इस दौरान आपको और भी बहुत सारी चीज़ें करनी होंगी। रिसर्च प्रपोजल बनाया, फिर एक दफ़ा बताऊंगा सीवी ईमेल में। आप ईमेल पे हमने शुरू में जिक्र किया कि कैसे करनी है, ईमेल के साथ सीवी अटैच कर लें और रिसर्च प्रपोजल बना हुआ तो वो साथ अटैच कर लें। ये दो चीज़ें थोड़ी मैटर करती हैं। रिसर्च प्रपोजल नहीं है तो खाली सीवी के साथ भी आप ईमेल कर सकते हैं, कोई इतना इशू नहीं है, ईमेल कर लें। अच्छा, एक तो यह कि ईमेल अगर 2-3 दिन तक जवाब नहीं आ रहा तो आप रिमाइंडर वापस भेज सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है, और आप रिमाइंडर में मेंशन कर सकते हैं कि आपने मेल की थी और वो नहीं आ रही। दूसरी चीज़ यह है कि आप दोबारा से ईमेल कर लें, तो एक वीक गुजर जाए और आपको ईमेल का जवाब नहीं आ रहा तो आप एक नए सिरे से ईमेल कर लें। रिमाइंडर भेजने से ये तरीका थोड़ा बेहतर इसलिए कि फॉर एग्जांपल अगर प्रोफेसर ने पहले इग्नोर किया था तो रिमाइंडर जाएगा तो वो दोबारा इग्नोर करेगा, लेकिन नई ईमेल जाएगी तो शायद वो दोबारा पढ़ने की कोशिश करे, और हो सकता है आप उसका मूड चेंज हो गया हो पहले के मुकाबले में, तो वो शायद आपको आपके बारे में पॉजिटिव सोचे। तो ये एक और चीज़ है जिसको आप अवेल कर। इसी तरह आप एक ही डिपार्टमेंट में कहीं अच्छा आप एक ही ईमेल कहीं प्रोफेसर को भेज सकते हैं, जैसे पीछे पूछा था, लेकिन प्रोफेसर का नाम काइंडली, प्रोफेसर का नाम और उसकी रिसर्च और उसका पेपर अगर आपने मेंशन किया वो चेंज कर लें। इसी तरह आप एक ही डिपार्टमेंट में कई प्रोफेसर को ईमेल भेज सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन डेफिनेटली जब आपने सेलेक्ट करना होगा एट द एंड तो आपको एक ही कोई बंदा सेलेक्ट करना होगा। और इस पे मैं एक बात कहूँगा कि जब आपकी स्कॉलरशिप हो जाती है, फॉर एग्जाम्पल आपकी एप्लीकेशन 3-4 जगह पर एक्सेप्टेंस थी, आपने अप्लाई किया और 2-3 जगह पर स्कॉलरशिप भी होगी, अब आपने कहीं जाना है, तो हमारे मोस्टली पाकिस्तानी स्टूडेंट ये करते हैं कि वो वापस जवाब नहीं देते हैं, ना यूनिवर्सिटी को जवाब देते हैं ना प्रोफेसर को जवाब देते हैं जिसने काफ़ी एफर्ट भी की होती है। इवन कि आप नहीं भी आ रहे तो भी यार आपको एटलीस्ट कॉर्टेसी के तौर पे प्रोफेसर का शुक्रिया अदा कर लेना चाहिए, उसने बड़ी एफर्ट की, और उसे बता देना चाहिए कि आपका इंटरेस्ट फलां जगह पे है या आप फलां जगह पे जाना पसंद करें। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई आप पे ज़बरदस्ती नहीं कर सकता, नहीं ला सकता, लेकिन एक अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा
अलबत्ता जो जवाब नहीं देते हैं बाद में या बताते भी नहीं हैं कि हम आ रहे कि नहीं आ रहे और उनको ईमेल कर करके थक जाते हैं, उनकी वजह से फिर बाद में बाकी जो पाकिस्तानी स्टूडेंट होते हैं उनका रास्ता काफ़ी ख़राब हो जाता है। तो काइंडली अगर आप ख़ुद नहीं आ रहे तो कोशिश ये करें कि बाकी लोगों के लिए मुश्किलें ना क्रिएट करें, उनके लिए आसानियाँ पैदा करें। तो इसी तरह अगर आपसे दो तीन लोगों ने आपको एक्सेप्टेंस दे दी है कि डिपार्टमेंट से, तो अब आप उनको बता दें कि आप फलां बंदे में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, आप उसके साथ जाएंगे, कोई मसला नहीं है, कोई ज़बरदस्ती नहीं होगी, लेकिन यह है कि कम अज़ कम आप इन्फॉर्म लाजमी कर दें। कम्युनिकेशन कांस्टेंट, इस पे ज़रूर बात करेंगे इंशाल्लाह, अब भी कम्युनिकेशन कांस्टेंट पे आएंगे। एंड पे इंटर्नशिप की बात हुई है, उस पर भी बात करेंगे, प्रोफेसर अच्छा है या नहीं ये कैसे पता चलेगा, मैंने अभी इस पे जिक्र किया है प्रोफेसर अच्छा होने या ना होने पे। एमएस इन सिविल, फिर एक दफ़ा फिर मैं ये कहूँगा कि जिन बातों से खा जाते हैं कि वो नहीं करनी, वही बातें रिपीट होके आती हैं। एमएस इन सिविल इंजीनियरिंग आपने करना है तो सर गूगल पे टाइप कर लें, इतना आसान सा काम है, आपको पता चल जाएगा कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ ये ऑफ़र कर रही हैं और कौन सी नहीं कर रही। ईमेल पे हम बात कर रहे थे अभी तक कि आपने ईमेल कर दी, आप रिमाइंडर भेज सकते हैं, नई ईमेल भेज सकते हैं, एक ही प्रोफेसर एक ही डिपार्टमेंट में कई प्रोफेसर को ईमेल भेज सकते हैं। अच्छा, उसमें बहुत सारे लोग अब एक्सेप्टेंस लेटर का फॉर्मेट, या हो सकता है कि उस बंदे को एक्सेप्टेंस लेटर का पता ही ना हो, तो आपने वो बताना इस तरह से है कि आप जो फेलोशिप है उसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं और उसके लिए प्रोफेसर की रजामंदी ज़रूरी है, तो वो रजामंदी ही बेसिकली एक्सेप्टेंस लेटर है, चाहे ईमेल की फॉर्म में हो और चाहे किसी प्रॉपर फॉर्मेट में हो, वो कोई इशू नहीं करता। ये दो ये चीज़ें थी ईमेल से रिलेटेड। जब उसके बाद आपको कुछ जो डॉक्यूमेंट्स एकेडमिक्स चाहिए, डिग्री पे बहुत सारे लोग पूछते हैं कि अभी हम सेवन सेमेस्टर में फॉर एग्जांपल, डिग्री फॉर अगस्त में मिलेगी, जून में मिलेगी, जुलाई में, तो पहले तो ये था कि आप होप सर्टिफिकेट पे अप्लाई कर सकते थे, लेकिन अब ये हुआ है कि होप सर्टिफिकेट पे कुछ यूनिवर्सिटियाँ नहीं एक्सेप्ट कर रही, और उसकी वजह भी बहुत सारे स्टूडेंट ही बने हैं, उनका एटीट्यूड शायद, तब आपके पास डिग्री होनी ज़रूरी है बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में। लेकिन फिर यह है कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ पे आप होप सर्टिफिकेट पे अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, बात यह कि किस यूनिवर्सिटी की क्या रिक्वायरमेंट है, किस यूनिवर्सिटी में क्या चीज़ चाहिए, अगर वो वेबसाइट पे नहीं दी हुई यूनिवर्सिटी की, तो इंटरनेशनल ऑफिस है उसके ईमेल एड्रेस लाजमी दिया होता है, काइंडली उनको ईमेल कर लें और वो आपको बता देंगे कि अच्छा आप होप सर्टिफिकेट पे उनके पास अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और आपके पास क्या कहते हैं मार्कशीट्स हैं वो आपके काम देंगी या नहीं, या उनकी कोई और स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है वो आपके काम आएगी या नहीं। तो आप कुछ यूनिवर्सिटीज में कर सकते हैं, लेकिन आपको यूनिवर्सिटी ही बताएगी कि वो आपको एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे। तो लाजमी है डिग्री हो, और अप्लाई करने के लिए जब आप अप्लाई कर रहे हो CSC पे या इन स्कॉलरशिप प्रोसेस पे, तो उसमें लाजमी नहीं है कि आपकी अच्छी सी अटेस्टेड हो, नहीं भी अटेस्टेड है आप जस्ट एक नोटराइज कापी वो नोटराइज करवा लें और नोटराइज कापी कर लें। एप्लीकेशन में स्कैन चलता है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का जो स्कैन होता है वो आपके काम आ सकता है, जस्ट अब कर लें, और जब आपको डॉक्यूमेंट्स भेजने हों तो आप उसकी नोटराइज कापी भेज सकते हैं, उसको अच्छी सी अटेस्ट करवाने की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन आप डिग्री अच्छी सी अटेस्ट लाजमी करवाएं, क्योंकि जब आप चाइना आएंगे तो उसकी आपको वो ज़रूरत पड़ेगी। वासिफ भाई, मैं आपका कमेंट दोबारा से पूरा पढ़ूंगा, फेलोशिप एंड स्कॉलरशिप का डिफरेंस ये समझ लें कि कोई डिफरेंस नहीं है, फेलोशिप भी वही है, स्कॉलरशिप भी वही है, बस थोड़ा बहुत जो काम का डिफरेंस होता है वो एक अलग चीज़ है। तो उसके बाद एक एक्सेप्टेंस लेटर आपको मिल जाएगा, डॉक्यूमेंट्स आपके सारे रेडी हैं, एजुकेशन एकेडमिक्स, और तीसरी चीज़ यहाँ पे चूंकि आइल्स वगैरह नहीं होता, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज़ इस बात में इंटरेस्टेड होती हैं कि स्टूडेंट की इंग्लिश ठीक है कि नहीं, तो उनको ये प्रूफ चाहिए होता है कि आपने जो प्रीवियस डिग्री की है वो इंग्लिश में ही किया है, तो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट है जो आपकी यूनिवर्सिटी या डिपार्टमेंट इशू करे, उस पर भी पता चल जाता है कोई मतलब। लेकिन जैसे पीकिंग यूनिवर्सिटी है वो लोग आइल्स ही मांगते हैं और वो आइल्स ही एक्सेप्ट करते हैं, वो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट नहीं मानते। तो ये अगेन आपको यूनिवर्सिटी वाले बता सकते हैं, अगर वेबसाइट पर लिखा हुआ है कि आपको आइल्स चाहिए तो आप उनसे डिस्कस कर सकते हैं कि क्या वो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट से काम चला लेंगे या नहीं, और आप उनको ये भी बता देंगे आपकी प्रीवियस डिग्री सारी की सारी इंग्लिश में हुई है तो उसमें कोई इशू नहीं होगा, वो आराम से आपको जवाब दे देंगे।
एक्सेप्टेंस लेटर मिलने के बाद स्कॉलरशिप मिलने के चांस, देखें एक्सेप्टेंस लेटर का हरगिज मतलब स्कॉलरशिप मिलना नहीं होता, इसी तरह यूनिवर्सिटियां बाद एडमिशन लेटर इशू करती हैं उसका मतलब स्कॉलरशिप लेटर नहीं होता, और लेकिन इसके इससे अफेक्ट ज़रूर पड़ता है आपके चांसेस, अगर आपके पास एक्सेप्टेंस लेटर है तो ज़्यादा होने चाहिए एज़ कम्पेयर टू कि अगर आपके पास एक्सेप्टेंस लेटर नहीं है। लेकिन अगेन फिर ये है कि फॉर एग्जांपल एक आप एक ऐसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हैं, और ये मैं जिक्र करना चाह रहा था कि कैसे आप मैक्सिमाइज कर सकते हैं चांसेस स्कॉलरशिप विन करने के, तो उसमें अगर तो आपका जो प्रोफाइल है बहुत अच्छा है आपके पास, और मैं प्रोफाइल से यहाँ पे मुराद लूँगा कि चाइना में चूँकि रिसर्च बेस्ड डिग्री होती है ऑलमोस्ट MS या PhD, तो ये प्रेफर करते हैं कि रिसर्च बेस्ड प्रोफाइल हो। तो अगर आपके पास बड़ी अच्छी रिसर्च पब्लिकेशंस भी हैं और एकेडमिक रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है और आप श्योर हैं कि हो जाएगा, तो फिर तो कहीं भी आप किसी यूनिवर्सिटी में ट्राई कर रहे हैं स्कॉलरशिप है, उम्मीद है कि आपका हो जाएगा। लेकिन अगर आप इतने श्योर नहीं हैं अपने एकेडमिक प्रोफाइल के बारे में और आपको लगता है कि शायद ये बहुत अच्छा नहीं है, तो फिर आप उन यूनिवर्सिटीज़ में और उन स्कॉलरशिप में ट्राई करें जो ज़्यादा नाउन हो। देखें आप पीकिंग का नाम लोगों को पता है, शिंखवा का नाम बहुत लोगों को, चाइनीज़ अकेडमी ऑफ साइंसेज का, लेकिन ऐसी बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जिनका नाम शायद मुझे भी कोई ज़्यादा कभी सुनने को ना मिला, तो आप अगर उनमें आपका प्रोग्राम आ रहा है तो आप उनमें अप्लाई करेंगे तो उसमें चांसेस हैं कि आपको मिल जाए। इसी तरह दूसरा ऑप्शन ये होता है कि उन स्कॉलरशिप पे अप्लाई करें जिन पे बहुत सारे लोग नहीं अप्लाई करें। अब CSC बहुत फेमस है, चाइनीज़ स्कॉलरशिप या चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप, लेकिन उससे हटके भी बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं, जैसे यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप्स हैं, उससे उसके अलावा प्रोविंशियल गवर्नमेंट स्कॉलरशिप्स हैं, जो स्टेट्स इनकी हैं उनकी अलग से स्कॉलरशिप्स हैं। इसी तरह अब ये ट्रेंड यहाँ भी बन रहा है जो यूरोप में होता था कि इनके जो बड़े इदारे हैं जैसे हवावे टाइप की कंपनी है वो भी स्कॉलरशिप्स दे रही हैं, तो वो भी हैं, तो वो फुल स्कॉलरशिप भी हो सकती है पार्शियल भी हो सकती है, डिपेंड करता है वो कंडीशन वहाँ पे। तो अगर फुल स्कॉलरशिप है स्टाइपेंड बेशक थोड़ा बहुत कम भी है, लेकिन अगर आप समझते हैं कि उसमें आप गुजारा कर लेंगे तो वो आप वो स्कॉलरशिप भी अवेल कर सकते हैं, तो ये दूसरा ऑप्शन है। इसी तरह अपने आप CV को चांसेस इंक्रीज करने के लिए आप अपने CV को इम्प्रूव कर सकते हैं, और CV को इम्प्रूव करने के लिए आप देखें आपके पास टाइम हो तो कोई रिसर्च वाली एक्टिविटी कर लें, इंटर्नशिप कर लें, और इंटर्नशिप से फिर मुझे याद है कि पूछा था कि चाइना में इंटर्नशिप की जा सकती है, यानी जी चाइना में इंटर्नशिप और विजिटिंग स्टूडेंट्स की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन मसला ये है कि एक तो यहाँ पे आने के लिए चाइनीज़ लैंग्वेज हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आपको मिल जाएंगे अगर आपकी लैंग्वेज बहुत अच्छी है, और अगर लैंग्वेज अच्छी नहीं है तो बहुत डिफ़िकल्टीज़ हैं, बहुत मुश्किल है। दूसरा ये है कि जो विजिटिंग स्टूडेंट की या इंटर्नशिप की अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो मोस्टली जो मेरे अभी तक मैंने देखा है वो यही होता है कि अगर कोई बंदा जानने वाला है तो उस वो बस जानने वालों के थ्रू ही होती हैं। प्रोफेसर का पाकिस्तान में कोई जानने वाला था तो उसने अपना स्टूडेंट भेज दिया विजिटिंग स्टूडेंट पे, या लैब टू लैब कोई कोऑर्डिनेशन है, यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी कोई कोऑर्डिनेशन है, तो उन पे बहुत सारे लोग आते हैं। तो इसी तरह इंटर्नशिप अगर आपको मौका मिलता है वहाँ पाकिस्तान में, पेड नहीं है, खुद से पे करके करना पड़ रहा है, लेकिन अगर आपके CV में कोई चीज़ ऐड हो रही है तो वो आपको वैल्यू करेगी, तो उस पर अगर आपको ख़र्चा भी करना पड़ रहा है तो कोई परेशान होने की बात नहीं, कर लें इंटर्नशिप कर लें, पेपर लिख लें टाइम हो पेपर लिख लें कोई यानी जो भी चीज़, और ऑनलाइन कोर्सेज कर लें। और मैं बहुत ज़ोर देता हूँ, देखें मुझे फॉर एग्जांपल मैं मटेरियल्स का बंदा हूँ और मैंने टॉप किया हुआ है, गोल्ड मेडल लिया यूनिवर्सिटी में, पता नहीं ये क्यों हुआ है, लेकिन मुझे जो बातें किताबों में लिखी हुई हैं उसके अलावा कुछ नहीं आता। और मेरे साथ एक दूसरा बंदा है जो बहुत अच्छा तो नहीं है, उसका CGPA भी कुछ 3.5-3.8 है, लेकिन उसके साथ वो MS ऑफिस भी उसका भी मास्टर है सारा, बड़ी अच्छी तरह जानता है, वो फोटोशॉप भी यूज़ कर लेता है, उसको मटीरियल्स भी आते हैं काफ़ी हद तक। तब जब वो अप्लाई करेगा और उसने हो सकता है कुछ थ्योरी भी की हो, DFT अप्लाई करना आती हो उसको, थ्योरेटिकली कैसे करते हैं, सिमुलेशंस कैसे करते हैं, तो जब वो अप्लाई करेगा तो डेफिनेटली जो भी बंदा उसको सेलेक्ट करेगा हम दोनों का प्रोफाइल देखेगा वो उसको ही प्रेफर करेगा, क्योंकि मुझे अगर वो एक्सेप्ट कर लेगा तो मुझे तो एक ही चीज़ आती है, लेकिन वो अगर उस बंदे को एक्सेप्ट कर लेगा तो उसको 3-4-5 चीज़ें आती हैं, तो वो 3-4-5 बंदों का काम एक ही बंदा वो कर सकता है।
तो आप अपने प्रोफाइल को इस तरह से भी इम्प्रूव कर सकते हैं, और ये सिर्फ एक यहाँ स्कॉलरशिप के लिए नहीं, ये दुनिया में कहीं भी जा रहे हो किसी भी जगह ये चीज़ आपके बहुत काम आएगी। आप इंडस्ट्री में जाएँ, कंपनीज में, एकेडमिक्स में जाएँ, कहीं भी, तो अगर आप अपना प्रोफाइल इस तरह से डेवलप करें, अपना टाइम मैनेज करें और कोशिश ये करें कि कोई ना कोई स्किल आप साथ ज़रूर सीखते रहें जो आपसे रिलेटेड हो, सॉफ्टवेयर आप सीखते रहें। जब भी आप बीएस कर रहे हो तो आपका टारगेट हो कि एमएस में कौन कौन सी चीज़ें यूज़ हो रही हैं वो बीएस में सीखते रहें। तो चूँकि ये बात चल रही है, देखें पब्लिकेशन कोई भी हो, आप तैयबा नुमान ने पूछा है कि बुक चैप्टर की वैल्यू काउंट होती है, कोई भी पब्लिकेशन, आपकी कॉन्फ्रेंस प्रेजेंटेशन हो, बात यह कि कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है। तो अगर तो आपका रिसर्च पेपर है, सबसे पहले टॉप पे रिसर्च पेपर बहुत अच्छा, रिसर्च पेपर नहीं है रिव्यू पेपर है बहुत अच्छा, रिव्यू पेपर नहीं है बुक चैप्टर बहुत ही अच्छा, वो नहीं है आपकी कॉन्फ्रेंस प्रेजेंटेशन है, कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग्स में आपकी चीज़ पब्लिश हुई है बहुत अच्छी, प्रोसीडिंग्स में नहीं पब्लिश हुई तो प्रेजेंटेशन है भी बहुत अच्छी, वो भी नहीं है तो पोस्टर प्रेजेंटेशन है वो भी बहुत अच्छी, अगर पोस्टर प्रेजेंटेशन भी नहीं है, आपने कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड किया तो भी बहुत अच्छी। तो पाकिस्तान में ये ट्रेंड थोड़ा कम है, यूजली स्टूडेंट कॉन्फ्रेंसेज में नहीं जाते, आपको लाजमी जाना चाहिए, आप पोस्टर प्रेजेंट करें कुछ भी कर लें, लेकिन अगर आप कुछ नहीं भी कर रहे, आप जैसे पार्टिसिपेंट के तौर पे भी जा रहे हैं तो भी आप लाजमी जाएं। तो कोई भी कुछ भी आपने किया हुआ है, रिव्यू पेपर लिखा है, रिसर्च पेपर लिखा है आपने, आप 8वें नंबर के आथर हैं, 10वें नंबर के आथर हैं, कुछ है कुछ ना होने से हमेशा बेहतर है। एप्लीकेशन फ़ी का पूछा है, एप्लीकेशन फ़ी यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी डिपेंड करती है, बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जहां एप्लीकेशन फ़ी कोई नहीं है, अब चाइनीज़ एकेडमी ऑफ साइंसेज में एप्लीकेशन फ़ी नहीं है जैसे, बिल्कुल फ्री है आप अप्लाई कर सकते हैं, और बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जहां कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, लेकिन बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं जहां पे एप्लीकेशन फ़ी है, अब वो वेरी करती है, 400 RMB मिनिमम से लेके तकरीबन 800 RMB तक जाती है, और आजकल 1 RMB यानी जो चाइनीज़ रुपया वो 22 का बन रहा है, तो पाकिस्तानी यूँ समझ लें कि 8,000 से 16-17,000 तक तकरीबन बनते हैं हर एक यूनिवर्सिटी में, ये डिपेंड करता है। डॉक्यूमेंट्स पे हम थे कि आपको CV और उसके साथ रिसर्च प्रपोजल, बाकी एकेडमिक्स डॉक्यूमेंट्स व टेस्ट करवा ले, एक्सेप्टेंस लेटर आपको आपके पास होना चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ है, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट होना चाहिए, और उसके बाद मेडिकल फॉर्म, अच्छा इस पर बहुत सारे लोग कन्फ्यूज होते हैं, तो जो मेडिकल पाकिस्तान से होता है अगर आपका वीज़ा लग जाए वो चाहिए, यहाँ पे भी आके काम आ जाता है, वो एक डिफरेंट चीज़ है, लेकिन इनिशियली आप ज़्यादा ख़र्चा ना करना चाहें तो मेडिकल फॉर्म CSC की वेबसाइट से डाउनलोड कर लें और उसको किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से उस पर स्टैम्प करवा लें, 200-300 रुपये लेते हैं और वो स्टैम्प करके दे देते हैं, फिल करके ले जाएं, वो आपको काम आ जाएगा, उस पर आपका खर्चा नहीं होगा, लेकिन वो स्कॉलरशिप एप्लीकेशन के वक्त आपके काम आ जाएगा, आगे ना भी हो। अलबत्ता जब एडमिशन हो जाता है तो उसके बाद ये है कि फिर जब आपने वीज़ा लेना है तो आपको फिर वो एम्बेसी वाले बताते हैं, एम्बेसी की वेबसाइट पर दिया मेडिकल, वो आपके काम आएगा। अभी हम, अच्छा तैयबा नुमान साहिबा ने पूछा है कि भाई ये जो वर्कशॉप होती हैं डिड दे मैटर आल्सो, मैंने कुछ वर्कशॉप अटेंड किए, बिल्कुल, मैं जैसे ये कहा कि कुछ ना होने से कुछ होना हमेशा मैटर करता है। तो एक वो स्टूडेंट है जो 7 साल सिर्फ किताबें ही पढ़ता रहा, लेकिन एक वो स्टूडेंट है जो सोशल भी रहा, अपने कॉन्फ्रेंसेज अटेंड किए हैं, वर्कशॉप्स अटेंड की हुई हैं, प्रेजेंटेशन है उसकी, तो डेफिनेटली वो चीज़ बहुत मैटर करेगा। अच्छा मस्कर भाई पूछ रहे हैं कि कैस आल्सो ऑफर CSC चाइनीज़ अकेडमी ऑफ साइंसेज में, जो CSC होती है ना वो बहुत डिफरेंट प्रोसीजर है बाकी सारी यूनिवर्सिटीज़, आप यहाँ पे फॉर एग्जांपल PhD के लिए अप्लाई करें तो कैस्ट वास पे अप्लाई करेंगे, और कैस्ट वास की जगह जैसे मैंने कहा कि इस दफ़ा जो स्कॉलरशिप आएगी वो कैस्ट वास के नाम से नहीं होगी, उसका नाम डिफरेंट होगा, उस पर आप अप्लाई करेंगे, और यूकास स्कॉलरशिप है उस पर आप अप्लाई करेंगे, तो अगर आपके पास एक्सेप्टेंस लेटर है और यूनिवर्सिटी ये समझती है कि आपको एडमिशन दिया जाना चाहिए लेकिन आपकी इन दोनों स्कॉलरशिप पे नहीं हो रही, तो वो खुद ही आपको CSC पे रिकमेंड करेंगे। तो अगर आपने CSC का फॉर्म फिल किया होगा तो ठीक है, नहीं किया होगा तो यूनिवर्सिटी खुद ही आपको मेल करेगी कि आप CSC का फॉर्म फिल करने, आपको अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं, तो ये अनाउंस नहीं करते CSC स्कॉलरशिप, लेकिन होती हैं। ये हमारी यूनिवर्सिटी चाइनीज़ अकेडमी ऑफ साइंसेज की एक और चीज़ जो बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो ये है कि हमारे यहाँ होते थी BSc और उसके बाद MSc होती थी,
तो एमएससी नॉर्मली मास्टर ही समझी जाती है, और वो मास्टर का मतलब होता है 18 ईयर्स ऑफ एजुकेशन, जिसको हम पाकिस्तान में एमफिल या एमएस कहते हैं। तो लिखते तो एमएससी को भी मास्टर ही, तो आप यूँ समझ लें कि वो एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है एमएससी तक जो भी आपने किया, 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन में जो भी चीज़ें आती हैं। अब उसकी बेस पे और उसके इक्विवेलेंट जब बीएस आ गया, तो अब बीएस के बाद कुछ लोगों ने यहाँ पीएचडी में एडमिशन लेना शुरू कर दिया, तो एचईसी ने फिर लास्ट ईयर वो सारी चीज़ें ख़त्म कर दी। और जिन लोगों ने इस तरह की या एमएससी के बाद या बीएस के बाद पीएचडी की हुई थी, तो उनकी तो डिग्री ही उन्होंने कहा कि ये हम वेरीफाई नहीं करते, ख़त्म ही कर दी। और अगर कोई नौकरी से थे तो उनको भी निकाल दिया। तो ये ख्याल रखें कि बीएस के बाद पीएचडी नहीं करनी, बीएस के बाद एमएस लीडिंग टू पीएचडी हो सकती है, 5 साल का प्रोग्राम है, और बीएस के बाद एमएस हो सकता है, लेकिन बीएस के बाद पीएचडी नहीं हो सकती, ये लाजमी ये जहन में रखिएगा। तो अगर किसी वजह से, किसी भूल चूक की वजह से आपने एमएससी की हुई है और चाइनीज़ यूनिवर्सिटी आपको पीएचडी में एडमिशन दे भी रही है, तो आप उनको कहें कि ये थोड़ा सा डिफरेंट है प्रोसीजर, आप पीएचडी के लिए एलिजिबल नहीं है, आपको एमएस करना है। तो ये ज़रा ख्याल रखिए। हमने एक चीज़ एंड पे रह गई थी, आपने स्कॉलरशिप के चांसेस मैक्सिमाइज करने हैं, उस पर हमने बात कर ली, हमने स्पाउस कॉस्ट वाली काफ़ी सारी चीज़ें आ गई हैं। थर्ड ईयर बीएससी बेस पे एडमिशन मिल सकता है, बीएससी 4 साल का प्रोग्राम है या 3 साल, अब ये मुझे आइडिया नहीं, और आपके अबरार हुसैन भाई थोड़ा इसको क्लियर कीजिएगा। तो कैश का पावर डिपार्टमेंट पाकिस्तानियों को एक्सेप्टेंस लेटर ऑफर नहीं करता, कोई आइडिया नहीं। देखें कोई चीज़ इशू नहीं होती कि अगर ऐसी कोई चीज़ हो भी जाएगी तो वो अनाउंस नहीं होगी, इसलिए आप वो उस डिपार्टमेंट को जहाँ पे वो है उधर उनको ईमेल करके पूछ सकते हैं, लेकिन ऐसी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है कि वो ये करते हैं। तो बीच में क्वेश्चन आ जाते हैं जो बहुत रेलिवेंट है वो मैं ले रहा हूँ, और जो रेलिवेंट नहीं है उनको ना एंड पे, बल्कि हमारा टाइम भी हो गया बिल्कुल, इसको एंड करने की कोशिश करते हैं। मैं अगेन एक दफ़ा एक चीज़ जिसको मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ फिर करूँगा कि ईमेल आपका फर्स्ट इंप्रेशन है, तो उस पर आप जितना टाइम लगा सकते हैं लगाएं, कोशिश करें किसी को दिखा लें, 2 लोगों से 3 लोगों से मशवरा कर लें, जितना ज़्यादा लोगों से मशवरा करेंगे उतनी आपको चीज़ें अच्छी मिलेंगी, और अच्छे लोगों से मशवरा करें तो अच्छी चीज़ें मिलेंगी। स्कॉलरशिप मैक्सिमाइज करने के चांसेस थे कुछ मैंने जिक्र कर लिए, आप अपने CV को इम्प्रूव करें, आप डिफरेंट स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ देखें, यूनिवर्सिटियाँ देखें जो लेस रिकग्नाइज हों, बहुत ज़्यादा फेमस ना हों। और एक बात मैं फिर ये कहूँगा कि मोस्टली यहाँ चाइना में फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी हैं, अगर आप रिसर्च करने आ रहे हैं तो आपको ऑलमोस्ट रिसर्च की फैसिलिटीज़ मिलेंगी, हो सकता है किसी लैब में बहुत ज़्यादा अच्छी ना हो, तो ये बात कोई मैटर नहीं करती कि यूनिवर्सिटी की रैंकिंग कहाँ पे होगी, और आप ग्रुप पब्लिश करने वाला है वो रिसर्च में एक्टिव हैं, तो आपको अगर तो वो यूनिवर्सिटी की रैंकिंग अच्छी नहीं भी है आप उसमें चले जाएँ, बात सिर्फ फैसिलिटीज़ की है, रिसर्च आपने ख़ुद करनी है, काम आपने ख़ुद करना है। तो इस पे बिल्कुल फोकस ना करें कि ज़्यादा कि अच्छा मेरी फ़लां टॉप यूनिवर्सिटी में नहीं हुआ था मैं इसमें भी नहीं जाता, ज़रूर आ जाएं। 2 क्वेश्चन आए हैं, दोनों रह गए। हाँ जी, मुझे कोई इश्यू नहीं है, क्वेश्चन अगेन यह है कि बिंत फिर आपको दिखा दें ईमेल, जी ज़रूर कोई इशू नहीं है, लेकिन कोशिश करें कि अगर मुझसे कोई क्वेश्चन करना हो, मैं हमेशा रिपीट करता हूँ एंड पे फिर बताऊँगा, तो आप डायरेक्ट वो क्वेश्चन कर दें ताकि मुझे पता हो कि मैं वो काम कर सकता हूँ या नहीं कर सकता। और अगर आपने मुझे ईमेल फॉर एग्जांपल दिखानी है, तो ये कोशिश लाजमी करें कि जो चीज़ें मैं डिस्कस कर चुका हूँ और मैं लिख चुका हूँ और लिंक ऑलरेडी दिए हुए हैं, तो वो सारी चीज़ें, वो गलतियाँ कम अज़ कम उसमें ना हों। क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है, आई हैड एक्सपीरियंस लाइक बैडमिंटन कोच इन पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड UET एंड ऑल्सो नेशनल and international events, I want to do MPhil in sports or these, बिल्कुल ये बहुत अच्छी बात है। और देखें इस तरह की कोई चीज़ है जहाँ पे फॉर एग्जांपल आपका एक्सपीरियंस मैटर करता है, तो आप वो एक्सपीरियंस लेके आए, उसको हाईलाइट करें। तो जैसे आप स्पोर्ट्स में कुछ करना चाहते हैं तो डेफिनेटली वहाँ पे ये वाला पॉइंट बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। आप इंडस्ट्री से रिलेटेड कोई चीज़ करना चाहते, ट्रेड से रिलेटेड कोई चीज़ कर रहे हैं, तो उसमें अगर आपका एक्सपीरियंस है तो वो आप ज़रूर मेंशन करें, तो ये ज़रूर एक पॉजिटिव पॉइंट होना चाहिए। तो ये मैं एडमिशन कब तक ओपन होते हैं, बिल्कुल एंड करते हुए इसी बात से एंड करूँगा, ईमेल की लेंथ कितनी होनी चाहिए, कोशिश करें कि एक पेज जो होता है और ज़्यादा से ज़्यादा 500 से 800 वर्ड हों, इससे बहुत ज़्यादा लंबे चौड़े अल्फाज ना। एक क्वेश्चन आया था कि अप्लाई करने वा अप यस एप्लीकेशन
प्रोसेस कब तक ओपन होते हैं? जनवरी में नॉर्मली ओपन हो जाते हैं, लेकिन ज़रा ख्याल रखिएगा पीकिंग में जिन्होंने अप्लाई करना है उनकी लास्ट डेट मेरा ख्याल है 30th November है। जिन्होंने शिंखुआ में अप्लाई करना है उनकी लास्ट डेट कुछ अराउंड मिड ऑफ दिसंबर या जनवरी के पहले वीक में होती है। तो CSC की एक डेट होती है और फिर यूनिवर्सिटी की अपनी डेट होती है। CSC की डेट नॉर्मली शुरू होती है नवंबर से 31st March तक रहती है, लेकिन यूनिवर्सिटी अपनी अपनी डेट एडमिशन की वो खुद अनाउंस करती हैं। और अगर आप CSC पे अप्लाई कर रहे हैं तो ये भी याद रखें कि CSC पे अप्लाई करने के बाद आपको यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई करना होता है, तो आपको दोनों जगह पे अप्लाई करना है और फिर वो फॉर्म आपने वापस यूनिवर्सिटी में भेजने। ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं और इन डेट्स का लाजमी ख्याल रखें, यूनिवर्सिटी को विज़िट करें और उनकी वेबसाइट लाजमी विज़िट करें तो आपको आइडिया और डेट्स का। एक मैसेज, कोई क्वेश्चन है मुझे जहाँ तक होता है, हमारा एक तो ख्याल रखिएगा हमारा स्केड्यूल यहाँ पे बहुत टफ होता है। हो सकता है पाकिस्तान में बैठे लोगों को ये यकीन ना आए, लेकिन यहाँ पे वाकई काफ़ी टफ टाइम मिलता है हमें, तो टाइम बहुत कम होता है। और फिर यहाँ पे चूंकि फेसबुक और इसके इश्यूज हैं, वो चीज़ें हम ज़्यादा नहीं देख सकते, तो आप हेलो हाय आप कैसे हैं फ़लाँ फ़लाँ ये सारी चीज़ें पूछने की बजाय बिल्कुल कोई एतराज़ नहीं होगा। आप डायरेक्ट वो क्वेश्चन पूछ लें, जो भी आप पूछना चाहते हैं कोई इशू नहीं है, आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा इजी होगा कि हेलो हाय करने की बजाय क्वेश्चन पूछ लें, ताकि हम डायरेक्टली उस बात पर मैं देख सकूँ। सिर्फ मैं नहीं हूँ यहाँ पे, और बड़े अच्छे हमारे दोस्त हैं, साजिद चौधरी साहब शिंखुआ यूनिवर्सिटी में होते हैं, साजिद भाई हमारे एक कैस के इंस्टीट्यूट में बैठे हुए हैं, बरजीस बशीर भाई हैं लड़कियों में, आरफा हैं, नवाल हैं, तो ये कुछ लोग हैं यहाँ पे जो काफ़ी हेल्पिंग नेचर के हैं। और अगर आप इनसे पूछेंगे, निगत है मुजफ़राबाद से यहाँ पे कैस के एक इंस्टीट्यूट में, तो ये लोग काफ़ी हेल्पिंग है। और अगर आप इनमें से किसी से भी कांटेक्ट करेंगे तो मुझे उम्मीद है ये आपको मना नहीं करेंगे, लेकिन कांटेक्ट के लिए ये है कि आप कुछ ना कुछ कर लें ताकि पता हो कि बंदा काम करने वाला है और उसको जवाब देना भी अच्छा लगे। क्वेश्चन लेता हूँ जो अभी तक मैंने छोड़े थे और फिर एंड करते हैं। IDID MBA फ्राम पाकिस्तान, देन MSc इन बिजनेस फ्राम UK, IHAVE HSC equivalent starting that IHAVE 7 BA। हाँ जी, अगर आपने जो UK वाली MSc है ना, वो बेसिकली MPhil के ही इक्विवेलेंट कंसेप्ट, तो आप बड़ी हंसी खुशी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं PhD के लिए। डज इट मैटर दैट आई डोंट हैव? नो, ये बिल्कुल कोई इशू नहीं है आपके लिए, आपकी जो ऑलरेडी डिग्री है ना वो 18 years ऑफ एजुकेशन के इक्विवेलेंट है, आप अप्लाई कर सकते हैं। आदिल शिराज, एक्सेप्टेंस लेटर के लिए क्या हम डिग्री कम्प्लीट होने से पहले अप्लाई? बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं, और बेस्ट ये है कि आप अभी अप्लाई कर लें, आजकल की डेट्स में प्रोफेसर को मेल करें, आपके पास ये बड़ा अच्छा टाइम है। तैयबा नुमान ने पूछा एक दफ़ा फिर भाई, एक दफ़ा शॉर्टली ब्रीफ कर दें, ईमेल फॉर्मेट इज़ आई हैव मिस की पॉइंट। इसके शुरू में मैंने जिक्र किया बड़ी डिटेल के साथ, और मैंने कुछ लिंक्स यहाँ पे जो वीडियो की डिस्क्रिप्शन है ना उसमें दिए हुए, राइट अप पड़ा हुआ है वहाँ पे भी लिखा हुआ है कि ईमेल पे आपने क्या क्या करना है। तो वीडियो रिकॉर्ड होके ग्रुप में पोस्ट हो जाएगी, उसको आप किसी भी वक्त देख सकते हैं। शुरू का पार्ट है, उसमें ईमेल के ऊपर डिस्कस किया हुआ है। क्या हम CSC अप्लाई करने से पहले यूनी में एडमिशन ले सकते हैं? यूनी में बिल्कुल आप एडमिशन ले सकते हैं, उसका हरगिज़ मतलब स्कॉलरशिप नहीं होगा, तो फिर आपको स्कॉलरशिप लेनी पड़ेगी। ज़िशान अयूब भाई, मेरा ख्याल है आपके क्वेश्चन का आंसर कर दिया गया। मुश्तबा हसन भाई, आपके क्वेश्चन का आंसर कर दिया। कुछ चांसेस अगेन स्कॉलरशिप का, शायद ही कोई बंदा आपको बता सके कि आपको फॉर एग्जांपल बड़ा अच्छा CGPA भी है, बहुत अच्छी बाकी चीज़ें भी हैं, फिर भी कितने चांसेस हैं, तो ये आप कर लें, कोशिश करके देख लेना चाहिए। वासफ अली भाई ने पूछा है कि टेल मी अबाउट MS इन सिविल इंजीनियरिंग एंड प्रैक्टिकल वर्क इन चाइना नाउडेज। देखें, चाइना का इंफ्रास्ट्रक्चर और अब वो जितनी तेज़ी से पुल और वो चीज़ें बना रहे हैं ना, वो बड़ी हैरत होती है। रात को सोए होते हैं, सुबह उठते हैं तो देखते हैं यहाँ पूरी बिल्डिंग खड़ी हुई है, तो उनका प्रैक्टिकल वर्क बहुत अच्छा है। सिविल इंजीनियरिंग का आपने जिक्र किया आप, और यहाँ पे बेसिकली जो डिग्रीज़ हैं, अब ये हर यूनिवर्सिटी का अपना एक डिफरेंट स्ट्रक्चर है वो करवाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे जो चीज़ें हो रही हैं मैंने मोस्टली देखी हैं बीजिंग और उसके गिरदोना में कुछ यूनिवर्सिटीज़ में, तो वो बड़ा फोकस करते हैं प्रैक्टिकल वर्क पे और स्टूडेंट की सारी तवज्जो ही उन्हीं चीज़ों पे होती है बजाय कोर्स वर्क के, तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है अगर आपको मौका मिले यहाँ पे। ईमेल प्रोफेसर को कब करनी चाहिए? जब आपका दिल करे, यकीन करें, लेकिन एक दो चीज़ें हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप सुबह 9 बजे और जो 9 चाइना में बज रहे हो, तो उस वक्त अगर आप ईमेल करते हैं वर्किंग डेज में छुट्टी, तो उसके चांसेस हैं कि प्रोफेसर वो ईमेल
जो ही आके वो ऑफिस में बैठेगा दफ्तर पे बैठेगा तो वो ईमेल देख लेगा, लेकिन लाजमी नहीं कि प्रोफेसर 9 बजे आए, हो सकता है वो किसी मीटिंग में गया। पहले एक ये एक परसेप्शन है और अच्छी चीज़ ये हो और सुबह का टाइम हो तो उस हिसाब से आप ईमेल कर। और पीछे एक भाई ने कहा था कि आप गूगल में ये सेट भी कर सकते हैं कि ईमेल आप रात को लिख लें लेकिन गूगल को बता दें कि वो इस वक्त आपकी ईमेल सेंड करें। मुझसे बहुत असंभव पूछते हैं कि प्लीज़ टेल मी अप्लाई करने के बाद आइल्स कर सकते हैं या एप्लीकेशन से पहले आइल्स, डेडलाइन से पहले पहले आइल्स होना ज़रूरी है जहाँ पे आइल्स चाहिए, लेकिन आइल्स आपको चाइना में नहीं चाहिए पीकिंग यूनिवर्सिटी के। फारूक वहाब साहब ने पूछा थैंक्स फॉर हाईलाइटिंग दिस बी एस एच ई सी शुड बी टेकन टू द कोर्ट बिकॉज इन यूएसए इन कनाडा वन कैन अप्लाई डायरेक्टली टू पीएचडी। अब ये डिपेंड करता है, देखें जो यूके वाला सिस्टम है वहाँ मास्टर 1 साल का होता है, तो जो आपने बात कही है मुझे नहीं आइडिया कि वो किस उसमें कही गई होगी, तो और फिर कंट्रीज़ के और यूनिवर्सिटीज़ के और जो वहाँ पे हर एक हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनके अपने अपने रूल्स हैं। तो पाकिस्तान में उन्होंने ये रूल बना दिया, आप कुछ नहीं कर सकते, उन्होंने कुछ बेहतर सोच के बनाया होगा, अच्छी चीज़ होगी, हमें चाहिए कि रूल्स फॉलो करें जब तक के वो रूल्स हैं, ये हमारे लिए एक अच्छी चीज़ है। एंड करते हैं, टाइम काफ़ी हो गया है, हम 1 घंटे से ऊपर चले गए। क्वेश्चंस आप मुझसे पूछ सकते हैं, अभी भी इधर भी कमेंट कर सकते हैं, मुझे कोई चीज़ पर्सनल पूछनी है कोई इशू नहीं है, पूछी जा सकती है। एक दफ़ा फिर रिपीट करूँगा कि हेलो हाय आप कैसे हैं क्या हैं, उसकी बजाय आप डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लें ताकि मुझे आइडिया हो कि मैं कुछ हेल्प कर सकता हूँ या नहीं। ईमेल जब आप राइट करें प्लीज़ एक दफ़ा फिर कहूँगा सेंसिबली उस पर टाइम स्पेंड करें, उसको अच्छे तरीके से राइट करें और कम अज़ कम नाम प्रोफेसर का ज़रूर लिखें यार, अगर और कुछ नहीं भी हो सकता। और अगेन ये है कि पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा टफ कंपटीशन फेस करना पड़ सकता है, रिसर्च बैकग्राउंड होना बहुत ज़रूरी है पीएचडी के लिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चूँकि यहाँ पे रिसर्च पे होती है, और उसके साथ आपके रिसर्च से रिलेटेड जो एक्सपीरियंसेस हैं सॉफ्टवेयर हैं वो अगर आपको आ रहे हैं तो और भी अच्छा है। प्रेफर यही करते हैं चाइनीज़ के ट्रेनिंग जिस स्टूडेंट की हुई है उसी को एडमिशन मिले। स्टडी और फूड कास्ट के हवाले से कहा था, कोई महंगा नहीं है लेकिन रिहाइश बहुत महंगी है अगर आप बाहर जा के रहना चाहें, अलबत्त ऐसे ऑप्शन हैं और कुछ जैसे जिक्र किया था कि यूरोपियन यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके कैंपसेस में चाइना में उनमें एडमिशन ले सकते हैं। हाँ स्टूडेंट जॉब कर सकता है या नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, लेकिन कुछ बड़े सिटीज़ में जैसे बीजिंग है अभी पार्शली कुछ उन्होंने अलाउ किया कि आप जॉब कर सकते हैं, लेकिन स्टूडेंट वीज़ा पे चाइना में जॉब अलाउ नहीं है, पकड़े जाएँ तो वापस भेज देते हैं। जो लोग हमारे साथ रहे सबका बहुत शुक्रिया, इरफान भाई आपका शुक्रिया, विक्की भाई आपका शुक्रिया, खुश रहें हमेशा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह हम सब का हामी व नासिर। अस्सलामु अलैकुम।